تضيء بنور رأى الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالإسناد المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى، ونفعنا بعلومه وحشرنا في زمرته يوم القيامة، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي ذرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وترحم على سيد الأنبياء وأفضل المرسلين وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالإسناد المتصل منا إلى الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى، ونفعنا بعلومه وحشرنا يوم القيامة في زمرته، آمين. أنه قال: باب قول الله:
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس والعدل بالرومية. ويقال: القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكاب. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكاب. دو لغت اس میں اشکاب نہیں اور اشکاب نہیں. وبه قال: حدثنا احمد بن اشکاب. احمد بن اشکاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. پہلی مرتبہ تو روایتن پڑھ دیا اس اعتبار سے کہ روایت کا جز ہوا ہے، اور دوسری مرتبہ پڑھا اور پڑھوایا گیا امتثالا و تعمیلا، کہ اس میں پڑھنے کی ترغیب ہے، اس روایت میں پڑھنے کی ترغیب ہے، پڑھنے کا حکم ہے. تو دوبارہ اشارہ دیا گیا کہ پڑھ دو، سو پڑھ دیا گیا، پھر سے پڑھ دیجئے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. سال بھر کی کمزوریوں کا کفارہ ہو گیا، مولانا قرضہ ادا ہو گیا جی. پان کھا کھا کے بھاگ بھاگ جاتے تھے نا، چائے پی پی کے راستہ دوسرا لے لیتے تھے، آخر تو پکڑ گئے تھے. لیکن آپ نے بھی اے ٹی ایم ایسا دکھایا کہ منٹوں میں سب ادا ہو گیا. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. اس کی یہی تھوڑی سی شرح سن لیجئے. اللہ، سال بھر ہم سے ہوئی چوکیں، لغزشیں، بھولیں، تو کون سا تعجب ہے؟ بے داغ تو سبحان اللہ صرف تیری شان، سبحان اللہ بے داغ تو صرف آپ کی ہستی ہے. رہ گئے ہم، تو ہم تو داغدار ہی ہیں. داغدار سے اگر کچھ داغ نظر آ جائے تو کون سا استعجاب ہے؟ اس لیے اللہ ہمیں تسلیم ہے، اقرار ہے کہ ہماری شان ہی یہ ہے، ہماری صلاحیت ہی اتنی ہی ہے کہ کچھ کریں تو داغ ضرور ملے. سجدے کریں تو اس میں داغ، رکوع کریں تو اس میں داغ، ارے حج اور طواف کریں تو اس میں داغ، یا رب کہہ کے بلائیں تو اس میں داغ. بلاتے آپ کو ہیں، دل کہیں اور گھوم رہا ہے. خوب ہمیں احساس، خوب ہمیں اقرار ہے کہ رب کریم ہم داغدار ہیں، بے داغ صرف اللہ تیری ذات ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور اگر کہیں کوئی ٹکڑا ہمارے کسی عمل کا اللہ آپ کو بے داغ نظر آ گیا ہو، کسی دن کے کسی سجدے کی کوئی تسبیح اچھی لگ گئی ہو، تو ہمارا کوئی حسن نہیں ہے، اوپر ہی سے آپ ہی کی بارگاہ سے سر چشمے حسن سے ایک قطرہ ٹپک گیا تھا جو اس سجدے میں شامل ہو گیا تھا. وبحمدہ وبحمدہ وبحمدہ، جو اچھا کچھ ہوا تو آپ کی وجہ سے ہوا،
और जो कच्चा हुआ वो सब हमारी तरफ से हुआ, ये साल भर का कफारा हो गया। और अल्लाह यही तो कहते हैं जी। अब आप कहेंगे सदरी वालों पगड़ी वालों सबक शुरू हो गया, मगर इधर से नहीं हुआ उधर से हुआ, बस इतनी सी बात है। बात समझ गए ना, इधर से नहीं हुआ उधर से हो गया, फिर इधर आ जाएंगे। है मेरे भाइयों, क्या हुस्न होता है अल्लाह के कलाम में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम में। जी मैं क्या कह रहा था याद है आपको, कि अगर कोई हुस्न आ गया है तो अल्लाह आप ही के दरबार से। एक कतरा टपक आया था उस वक्त, कुछ कैफियत बन गई थी, वरना कहाँ हम और कहाँ ये निकहते गुल। हमारी क्या हैसियत है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये जो पढ़वाया गया आपसे, कभी कोई साइल आपसे पूछ न दे, इसलिए कि कुछ लोगों को पूछने का शौक चर्राता रहता है, उठता रहता है, सवाल की खुजली होती रहती है, उनको जवाब की कंघियां पकड़ानी पड़ती, हाथ दुख जाते हैं ना जवाब। तो इसका इजाफे का मतलब समझ में आया जी। आइए, किसी को सवाल हो सकता था कि रिवायत में तो एक मर्तबा आया, मौलवी ने दो मर्तबा क्यों पढ़ दिया। जवाब, अव्वल मर्तबा हिकायतन है व रिवायतन है व नकलन है, और सानी मर्तबा इम्तिसालन है तामीलन है इंशाअन है। समझ में बात आ गई ना जी। और ये बड़ी खुशी की बात है कि अल्लाह ताला इतने बड़े हौसले वाले हैं। अब यहीं इतनी बात पूरी करता हूँ। बड़े हौसले वाले हैं, अल्लाह का खजाना हर हर एतबार से जिस तरह लामुतनाही सबसे बढ़कर है, उसका दिल भी और दिल का हौसला भी हर हर जहत से सबसे बढ़कर, उतने बड़े हौसले वाला कोई नहीं। रात का पापी रात का जानी मैं अब भी मुंतजिर हूं, कब तू दिन में कह दे मेरे रब माफ कर दे। कितना बड़ा दिल, साल भर के हमारे जराइम को हमारी कमजोरियों को सिर्फ सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअजीम कह देने पर रब करीम तैयार है कि मैंने सब माफ कर दिया। दिल बड़ा नहीं होता अल्लाह का तो यूं माफ नहीं करता। हम तो माफ करने के बाद भी कहते हैं ना, ये मेरे दादा ने जमीन छोड़ दी थी तो तेरे बाप बच गए, वरना बचे नहीं होते, तू कहीं रोड पे होता। देखो ना, पोता आके सुना रहा है। अब क्या मतलब, माफ करने के बाद भी हम माफ नहीं करते। खैर, ये थोड़ी सी तशरीह हो गई सुभान अल्लाह व बिहम्दिही की और सुभान अल्लाह अज़ीम की अदायगी के ताल्लुक से। वरना कोई पूछ सकता है, क्या ये दो मरतबा क्यों पढ़ा। जवाब, इस वजह से पढ़ा। हल हो गया जी। जो बात दलील से जानोगे, सामने आने वाला या तो मुरीद बन जाएगा या जलील हो जाएगा। दलील इसका नाम है। या तो खलील हो जाएगा और या तो जलील हो जाएगा। दलील की वजह से पागल हो जाएगा, कहेगा मैं जान गया आपकी पहचान यही है। साल भर में ये मिसरा कितनी मर्तबा दोहराने की नौबत आई। आया सामने वाला बड़ा पहाड़ जैसा मजबूत अपने जाम में एक एतराज लेकर के, लेकिन जब जवाब खूबसूरत मिला अहले हक की तरफ से, तो हक को मुखातब करके कहता है मैं जान गया तेरी पहचान यही है कि अलहक्को यालू वला युला। और इसी को मैं कहता हूं मौलवी होना।
मौलाना नंबर लाने का नाम मौलवी होना नहीं है। चंद सफहात कभी चलते चलते अलमारियों में देख लिए और माना मतलब की तरफ ख्याल भी नहीं गया तो कहते हो तफसीर कुर्तुबी और राजी और आलूसी और क्या क्या मैंने पी रखा है। सुनिए अभी देखिए, अभी तो एक मुख्तसर सी बात है, संजीदगी बनाए रखेंगे इंशाल्लाह, है ना। मैं जानता नहीं कि मुझे कब तक बोलना है और कुल प्रोग्राम कब तक ख़त्म करना है, इसलिए मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि बात कितनी और कहां से कहूं, शुरू करूं ख़त्म करूं। कुछ अंदाज़ा हो जाता तो आसानी होती, कोई कान में आके बोल जाए। अगली बात सुनिए अभी बच्चों, ये इतनी देर से आप जो प्रोग्राम अब तक जो चला रहे थे, मुझे अहलुल्ला की विलायत का मजीद यकीन होता गया कि वली जो कहता है वो दिल की बात कहता है। कलंदर हर च गोयद दीद गोयद, अहले दिल जो कहते हैं समझा, वो कुछ दूर तक देखकर कहते हैं। अहले दिल ने कहा है, हजरत मौलाना हकीम अख्तर साहब नव्वरल्लाहु मरकदहु बकसरत कहा करते थे, मोहब्बत तुझको आदाब मोहब्बत खुद सिखा देगी, मोहब्बत तुझको आदाब मोहब्बत खुद सिखा देगी, जरा आहिस्ता आहिस्ता इधर रुझान पैदा कर। इस गली से गुजरो ना, जरा मजमून संभाल लेना क्या कहा। हाँ, सिर्फ इस गली से गुजरो, देखो मोहब्बत की डिबिया खुल जाती है कि नहीं। जी हाँ, आप कहते हैं मुझे इश्क नबी महसूस नहीं होता, मैं कहता हूँ ज़रा सा पैसा खर्च करो और मदीने की गली से ज़रा गुजरना सीखो, शुरू तो करो ना, अल्लाह की कसम मोहब्बत के आंसू की एक नई लज्जत महसूस होगी। ना माने तो गुजर कर देख, कभी काबा का नाम सुनकर रोना नहीं आया। एक मरतबा सफ़र करो और आखिरी दिन वहाँ से जब वापसी हो और कहो कि कहाँ से कहाँ को जा रहा हूँ, आंखों के रोए बगैर चैन ना आवेगा। मोहब्बत तुझको आदाब मोहब्बत खुद सिखा देगी, जरा आहिस्ता आहिस्ता इधर रुझान पैदा कर। मैं इन सब तमहीदात में और तासरात में बहुत टाइम लेना नहीं चाहता, लेकिन आपने इतना सारा दिखाया तो कुछ तो मैं कहूँगा, इसलिए ये कह रहा हूँ कि सच्ची बात यह है कि इस किताब की बरकत है जो आपके दिल में, आपस में मेरी भी, साथियों की भी, दरसगाह की, हजरत वस्तानवी दामत बरकातहुम की, दूसरे असातिज़ा की जो मोहब्बतें हैं आपकी, इन किताबों की बरकत से है। और इन किताबों में क्या है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हैं, पैगम्बर अलैहिस्सलाम सरापा रहमत है। मोहब्बत ही का नक्शा थोड़ा सा बदल जाता है तो रहमत नाम हो जाता है, और रहमत का थोड़ा सा नक्शा बदल जाए तो मोहब्बत नाम हो जाता है। एक ही खानदान की चीजें, एक ही खानदान की चीजें, वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ये जो किताब आप लेकर बैठे हैं ना, ये जानते हैं, यूं भी कहो और कह सकते हो और कहना चाहिए कि अबू अब्दुल्ला मोहम्मद इब्ने इस्माइल अल बुखारी रहमहुल्लाह की यह किताब है, लेकिन एक बात और भी कही गई है, पैगम्बर आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरी किताब है। क्या है, और पैगम्बर रहमतुल्लिल आलमीन है, पैगम्बर मोहब्बतें बांटने में बेमिसाल है। तो बताओ, जब ये किताब नबी से मंसूब हो गई तो जब इस किताब के औराक से अपने को जोड़ोगे तो मोहब्बतें पैदा होंगी और पैदा होके जगेंगी और उभरेंगी, ऐसा होगा कि नहीं होगा। ये उसकी बरकत थी जी, वरना कहाँ मैं और कहाँ
राबिग की मंजिल खुदावंदा ये तेरी मेहरबानी। जी आप अशार पढ़ रहे थे तो मेरे भी अशार कुछ कुछ उछल रहे थे, लेकिन वक्त नहीं है। मैंने कहा तुम लोग सो जाओ अभी, मैंने कहा अभी सो जाओ, रात बहुत हो गई। बात समझे जी, वरना वो शेर मुझे भी कहने का जी चाहता है कि शायद अब मैं कहूंगा, शायद अब मैं कहूंगा कि शब के नाले भी गए दिन के उजाले भी गए। क्या रौनक थी जब आपके चेहरे यहां होते थे और फकीर आपकी खिदमत में हाजिर होता था। सच है कसम अल्लाह की, कभी कभी आपके घंटे में आने के लिए बेकरार रहता था, मगर इजहार इन अल्फाज में मुनासिब नहीं होता था। मगर आज आपने जब इसी अंदाज का इकराम किया है तो हल जजाउल एहसान इल्लल एहसान के तहत इसका इजहार हो रहा है कि मैं कह रहा हूं। और ये एहसास है कि शब के नाले भी गए और दिन के उजाले भी गए, मेरी महफिल भी गई चाहने वाले भी गए, तेरी महफिल भी गई चाहने वाले भी गए। समझ में आ रही है बात। अल्लाह ताला आपको हमेशा इस फील्ड में दीन की इशाअत के उन्वान से, दीन की खिदमत के उन्वान से रवा दवा रखे। आलम के जिस गोशे में रहें अल्लाह हमेशा हशम बशा रखे, हमेशा अल्लाह की नुसरत का आपके ऊपर साया रहे। माश और माद दोनों एतबार से अल्लाह ताला हमेशा आपकी दस्तगीरी फरमावे। इन चंद बातों के बाद अब आगे मैं कहता हूं कि भाई ये किताब थोड़ा सा मैं उसका इआदा करता हूं जो साल के शुरू में कुछ बात कही जाती है। वो क्यों? तशबीबन तज़कीरन। तशबीब कहते हैं शायर को जब असल शेर सुनाना होता है और कहना होता है तो आपके कानों की रगों को जगाने और छेड़ने के लिए वो पहले कुछ इधर उधर की कुछ सुनाता है, ऐसी बात जिससे आप बिल्कुल होश में आ जाएं, एक्टिव हो जाएं। क्या हो जाएं? एक्टिव हो जाएं, एकदम मुस्तैद हो जाएं कि क्या कहना चाहता है, क्या कहना चाहता है जी। तो ऐसे ही मैं आपको मजीद मुस्तैद करने के लिए कहता हूं कि भाइयों आप आलिम हो गए अल्लाह के फजल से, तो कभी भी जिंदगी में आप दूसरी किसी भी डिग्री वाले के मुकाबले में अपने को कमजोर मत महसूस करना, कभी नहीं। वो बंगले में दिखें तो दिखें, वो बंगले में दिखें तो दिखें, हाँ, और हम छप्पर में हैं तो रहें। मेरे महबूब को यही पसंद है, मेरे आशिक को यही पसंद है, चाहे अल्लाह को आशिक कहो चाहे महबूब कहो, कि मेरा बंदा छप्पर में दिखे। मर्जी मौला अजहम औला, शायर ने कहीं कहा है, हमामत जरा हौमत जंदलिस जई फअंत बिमरअम मिन सुआदी व मस्मई। इसको खोलने की कुछ जरूरत ज्यादा नहीं और वक्त भी नहीं है। बता दूं मैं? नहीं बताऊंगा जी, नहीं बताऊंगा, वक्त की कमी है। आप गाने वाले गाते रहो, कोई कह रहा है, बोलने वाले बोलते रहो। उस शेर का हासिल बता रहा हूं, हमामत जरा हौमतिल जंदलिस जई फअंते, इसीलिए नहीं तर्जमा कर रहा हूं कि अंते आया है। मेरे न तर्जमा करने की वजह समझ रहे हो, अंत होता तो कर देता। फअंत बिमरअम मिन सुआदी व मस्मई, समझ गए आप?
ये कह रहा है आपका साथी कि अपने साथी से, मौलवी जी आप जो मेरी मनकबत पढ़ रहे थे ना, कह रहे थे, कहते रहो, क्यों? इसलिए कि ये वो गली है जिस गली का जिक्र कभी कभी होता। अब कुछ समझ गए करीब करीब जी? तो या जिसका जिक्र बड़े इकराम से वजू और तयम्मुम के साथ होता है, तो वहां आप चाहते हैं कि आपकी मनकबत होती रहे। क्या खुलासा है जी? सिर्फ ये खुलासा है कि ये मेरे महबूब की गली है, तो इस गली में मेरा तस्किरा हो, मेरा महबूब या मेरा आशिक सुनता रहे और मुझे उसका मजा आता रहे। अल्लाह के बंदे ये कहते हैं कि अल्लाह जिस हाल में मुझे रखे, मैं समझता हूं कि अल्लाह को मेरे ताल्लुक से वही हाल महबूब है, वही हाल पसंद है। वो मुझे एक छप्पर में देखना चाहता है, मुझे फाके में देखना चाहता है, मुझे बगैर बैलेंस के देखना चाहता है। महबूब को जब ये पसंद है तो मैं दस्तरखान पे दूसरे आइटम को क्यों सोचूं? कुल का हासिल समझ में आ गया? ये बात किस पर मैंने कही कि कल कभी आपको ख्याल हो कि काश मैं डॉक्टर हुआ होता, इंजीनियर हुआ होता, इंजीनियर कर लो, कुछ मैंने किया कुछ आप कर लो, काश मैं ये हुआ होता, काश मैं वो हुआ। कभी ये तमन्ना न लाना। जामे अल जामे उस सगीर की एक रिवायत में है, क्या ऐसा सोचने वाला, ऐसा सोचने वाला उन लोगों में लिखा जाता है जिसने अल्लाह के दीन को, अल्लाह की तरफ से आए हुए इल्म को जिसने जलील कर दिया। और जो इल्म इलाही को जलील करेगा, अल्लाह उसकी जिल्लत के प्लान बनाने शुरू कर देंगे, याद रखो। इसलिए कभी मत सोचना, और कभी बगैर घी की रोटी मिले समझ जाओ मुझको अल्लाह इसी हाल में देखना पसंद करता है। ये बहुत बड़ी विलायत, ये बहुत बड़ी बुजुर्गी, ये बहुत बड़ा तकवा कि इंसान इस सोच के साथ अपनी इन गरीबी, अपनी इस गरीबी पर, मोहताजगी पर वो खुश रहे। सोचिए, एक तो इस्तेरारी तौर पर खामोश रहता है, नहीं है तो क्या करें, नहीं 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 है तो खुश हूं, इसलिए कि वो इसी हाल में देखना चाहता है। बस इसको भी इतनी ही तक रहने दो। हर मजमून में बड़ी तिवालत, न माने तो अंदर उतर कर देख। इसी को तो मैंने कहा, ये मिजाज बनाओ, साल भर यही तो कहता रहा, एक बात को जो छेड़ो तो छोड़ो नहीं, इसलिए कि हमने तराजू के और प्लेट के की हर हर बोटी पर पैसा दिया, तो मैं तो जल्दी से नहीं फेंकता, चबा चबा के वसूल कर दो। क्या चबा चबा? क्यों? वो कहती है बस मैंने कहा नहीं, मैंने पैसा दिया। तो आप जब पकड़ो किसी चीज को, कुल हुवल्लाह, तो ये मुसाबके में नंबर लाने वाले साहब क्या कहते हैं, हुवा जमीर शान ने निकल गए। अरे भाई, जमीर शान की शान क्या है ये तो बताओ, जमीर शान की। हाँ, मैं इस वक्त तो उसको खोलूंगा नहीं, मैं एक आपको मिजाज बता रहा हूँ, साल भर बताता रहा और जहां जरूरत हुई वहां खूब खोल के दिखाया भी है। समझ में बात आ रही? जमीर शान कह के आप चले गए और इनाम लेकर आ गए, समझ जाओ कि दूसरों का हक दबा दिया है आपने। बात समझ में आ गई ना? अबे जमीर शान में, कुल हुवल्लाह में कसम खुदा की सूरह इखलास की शान छुपी हुई, और जहां जहां ये होती है वहां मजमून की शान छुपी होती है, इसीलिए उसको कहते हैं जमीरें शान। बताओ, अंदर में गए, कोठरी के दरवाजे खोले तो कुछ मिला कि नहीं मिला जी? चलिए अब आगे किताब में आइए। अल्लाह ताला आपको भी जी शान बना देवे। बहुत लंबी बात नहीं, वरना इस आखिरी सबक में तो
बहुत सारे बुनियादी अनावीन हैं, ये भी कहा जाए वो भी कहा जाए। तो मैं कह रहा था ये किताब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास निस्बत रखती। एक इसकी अहमियत बताता हूँ, हो सकता है एक के बाद दो भी हो जाए। मंतूक से मस्कूत की नफी नहीं होती जी। एक अहमियत यह है इसकी कि खुद लिखने वाला एक मौके पर कहता है, लिखने वाला कोई हमारे आपकी तरह से माहौल में ले करके लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाला नहीं है, खुदा का वली है, जिसकी चलते हुए कलम से बनती हुई सत्रों को देखने के लिए आसमान से फरिश्ते उतरते थे कि किसके हाथ से कलम चल रहा है और क्या सत्रें बन रही है। आसमान से फरिश्ते उतरते थे, वह मकाम है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का। दलील यह है कि एक मुहद्दिस कहते हैं, बल्कि इसी किताब के इस नुस्खे के रावी मोहम्मद इब्ने यूसुफ अल फरबरी कहते हैं कि मुझे ख्वाब में ज़ियारत हुई, मुझे ख्वाब में ज़ियारत हुई मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की। मैं पूछा कि कहाँ जा रहे हो, मैंने कहा मोहम्मद इब्ने इस्माइल बुखारी की खिदमत में जा रहा हूँ। तो आपने फरमाया मेरा सलाम कह देना, अक्रिहु मिन्नी अस्सलाम, मेरा सलाम पहुंचा देना। बताओ नबी का सलाम जिसको आवे, क्या नहीं मैं कह सकता कि जब उसकी उसके कलम से सतरे बनती रही होगी तो आसमान के फरिश्ते ऐनक लगा लगा के देखने के लिए बेकरार रहते होंगे कि ये खुदा का वली क्या लिख रहा है। तुम्हारा लाडला बच्चा, तुम्हारा तो है ही नहीं, जिनका है इसमें एक साहब बैठे उनके दो दो हैं, उनका लाडला बच्चा और वो एक बड़े मियाँ हैं, वो तो चार चार वाले माशाल्लाह, अल्लाह और बरकत देवे। आइए, वो भी उनका एक करिश्मा है जो इस उम्र में आए पढ़ने के लिए, अल्लाह उनको मुमताज़ बरकत अता फरमाए। जी जल्दी जल्दी कीजिए, मैं क्या कह रहा था, लुकमा तो देना पड़ेगा। हाँ, मैं कह रहा हूँ आपका बच्चा जो आपका है, आपका बच्चा जो कभी दूसरे के बच्चे को भी अपना बना लेते हैं ना, उसकी नफी है। आपका बच्चा जो आपका है जी, अगर वो कलम लेकर कौवे की टांग भी बनाता है, बोलो तो तुम क्या कहते हो, मेरा बेटा क्या खूब लिख रहा है, आहा मेरा बेटा। क्यों क्यों, इसलिए कि बेटा पसंद है जी, सतरें कैसी भी हो। बात समझे, इमाम बुखारी अल्लाह को जच गए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जच गए, समझा। इसलिए मैं कहता हूं कि जब वो लिखते रहे होंगे तो जन्नत की हूरें, आसमान के फरिश्ते अपनी अपनी ऐनकें ढूंढने में लग जाते होंगे कि जल्दी लगाऊं और देखूं कि हजरत क्या लिख रहे। बताओ सही है कि नहीं। कुछ बातें दलील से समझी जाती हैं, कुछ तमसील से समझी जाती। कुछ समझ में आई बात, चलिए और आगे बढ़िए। मैंने कहा इमाम बुखारी इतने अजीम अल्लाह के वली थे और ये उनसे सतरें बनी हैं, ये उनसे वली और अजीम बंदे खुदा होने की दलील तो ये है कि पैगंबर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम कहलवाया, एक ही दलील दिया बस, ठीक है। और इस किताब की सतरें कितनी प्यारी हैं वो समझाने के लिए मैं खुद इमाम बुखारी की एक बात नकल कर रहा हूँ। कहते हैं, उन्होंने तो मुख्तसर कहा है लेकिन जब मुझे लज्जत लेनी है तो तत्वील करूँगा कि नहीं करूँगा, ना माने तो मूसा से पूछ, मूसा अलैहिस्सलाम से। वमा तिल्क बियमीनिक या मूसा, बताओ लंबी तकरीर की कि नहीं की, क्योंकि कहने लगे मज़ा आ रहा था, कहने लगे मुझे भी मज़ा आ रहा, जवाब मुझे भी मज़ा आ रहा,
वमा हुआ जवाब हुकुम फी जाका फहुआ जवाब होना फी हाजा। बैठो, रात अपनी है जी इंशाल्लाह। ये लम्हे जिंदगी में बार बार आया नहीं करते जी। मौलवी जी साथ देना, क्या बोल रहा था इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने खुद इस किताब की अहमियत बताई, इस किताब की अहमियत बताई। कहते हैं हश्र का दिन होगा, जरा सोचो हश्र का दिन होगा, खुदा इंतहाई गजब में होगा, न मालूम किस किस के हथौड़े, किस किस की खोपड़ी पर हथौड़े पड़ जावे और किस किस की बनी हुई बिगड़ जावे। आज खुदा बहुत गुस्से में होगा, काउंटर पर एक एक को बुलाया जाएगा। कुल्लुन यातीह यौमल क़ियामत फरदा, हर कोई आएगा वही तन्हा तन्हा, मेरा नंबर आएगा और मैं देखूंगा कि अभी भी गजब अपनी पूरी आन बान के साथ, गजब रहमत नहीं, हाँ मेरा देखूंगा कि मेरा भी नंबर आया तो भी खुदा बड़े गुस्से में है, गजब अपनी पूरी शान के साथ जलवा दिखा रहा है। मैं भी सोचूंगा हथौड़ा मुझ पर भी कहीं ना पड़ जावे, लेकिन नहीं नहीं मैं कुछ लेके जाऊंगा जेब में, मैं कुछ लेके जाऊंगा। जब करीब पहुंचूंगा और अल्लाह मुझे खिताब करेंगे और मुझे लगेगा कि हथौड़ा शायद मेरे लिए भी तैयार है, तो मैं अपनी इसी किताब को रब करीम के सामने खोल कर पेश कर दूंगा। जैसे ही किताब की सतरें मेरे रब की निगाहों में आएगी, अल्लाह का गुस्सा ठंडा ही नहीं रहमत में तब्दील हो जाएगा। क्या कहा उन्होंने, वजअलतु किताबी हाजा हुज्जतन फीमा बैनी व बैन अल्लाह, वजअलतु किताबी हाजा हुज्जतन फीमा बैनी व बैन अल्लाह, अपने और अल्लाह के दरमियान झगड़ा साफ करने के लिए इस किताब को सालिस बना कर लाऊंगा, हुज्जत बना कर लाऊंगा मैं। सालिस पर सब चुप हो जाते ना, ये चुप कर देगी है, कहेगी अल्लाह बुखारी पर क्यों गुस्सा हो रहा है, अल्लाह बुखारी पर क्यों गुस्सा हो रहा है। अब आपको बता दूं मौलाना, जब बाराती को बैठाया जाता है ना, नहीं दूल्हे को साहब, तो बारातियों को भी ढूंढा जाता है, आ जाओ भाई आ जाओ, मेरे ही साथ आए हो ना, होगी तकरीर। अबे दूल्हे के साथ जाने वाले को बाराती कहते हैं, और जब दूल्हे को तलाश किया जाता है, दस्तरखान पे बिठाया जाता है और इकराम से नवाजा जाता है, तो ऑटोमेटिक खुद बखुद सारे बारातियों को भी जगह मिल जाती है। मैं कहता हूं जब बुखारी अपनी ये किताब दिखाकर खुदा का गजब रहमत में तब्दील कर देंगे, माहौल बना देंगे, तो सिर्फ ये बरकत हजरत इमाम बुखारी को ही नहीं मिलेगी, सारे बारातियों को नसीब हो जाएगी। और ये सारे बाराती जो उनके जमाने से मोहम्मद इब्ने यूसुफ फरबरी वगैरह से लेकर के 2023 तक के जितने भी बुखारी शरीफ से अपने दामन को जोड़कर चलने वाले रहे हैं, सबको और क्यामत की सुबह तक जितने और आने वाले हैं, सबको अल्लाह उसी दस्तरखान पर जगह नसीब फरमाएंगे। बात समझ में आ रही मौलाना, इसलिए मैंने कहा कभी अपने को हकीर मत समझना, दौलत मिल गई है जी, दुनिया की दौलत लेके क्या करोगे, कैसर कैस क्या कहा, तूने कसरे तूने तूने कसरे आली शान बनवाया तो क्या, कसरे आली शान बनवाया तो क्या, दबदबा भी अपना दिखलाया तो क्या, एक दिन मरना है आखिर मौत है, कर ले जो करना है आखिर मौत, वकार शान ये सब चीजें इस मरहले से गुजरने के बाद आपकी आजमाइशों में आती। हाँ अभी आप किसी बस्ती में मकबूल होंगे, बस वहां से मर्ज लगना
शुरू हो जाते हैं, मर्ज की हवाएं चलती हैं। अभी अल्लाह ने आपको बचाया है, मुस्तकबिल में भी बचाए रखे। खैर, छोड़ता जा रहा हूँ, जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, फिर भी नए नए जूस सामने आ रहा, इसलिए बाखबर रहना, कोई मर्ज न लगे। किसी को पैसे का लगता है तो किसी को इज्जत का, कुर्सी का लगता है। मैं कहता हूँ तूने मनसब भी अगर पाया तो क्या, दबदबा भी अपना दिखलाया तो क्या, और कसरे आली शान बनवाया तो क्या, एक दिन मरना है, आखिर मौत है। अब तू क्या जी, कैसे कैसे शेरो ज़ैगम चल बसे, कैसरो इस्कंदरो जम चल बसे, जाल और सोहराब और रुस्तम चल बसे, सब दिखा के अपना दमखम चल बसे, कर ले जो करना है आखिर मौत। हो गई बात ना? यही बात इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह आखिरी सबक में सिखा भी रहे। अब आइए, एक काम तो हो गया कि आपको जमाने की रंगतों का दीवाना नहीं बनना, समझ में बात आ गई। इसलिए कि आपको वो रंगत और वो हुस्न दे दिया अल्लाह ने, अब इसके बाद किसी और हुस्न की तलाश, इस हुस्न की तौहीन है, इस हुस्न की तौहीन है जी। अब अगली बात सुनिए, थोड़ा थोड़ा हर जगह से कह देता हूँ, थोड़ा थोड़ा, कुछ किताब के बारे में हो गई बात, कुछ आपके बारे में हो गई, और सबसे पहले तो सुबहानल्लाह व बिहम्दिही के बारे में थोड़ी सी हो गई जी। आखिरी बाब है, व नज़ऊ अल-मवाज़ीनल क़िस्त लियौमिल क़ियामा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बकसरत उन्वान के लिए किसी आयत का इंतखाब फरमाते हैं, फिर उसका हासिल बताया जाता है। हासिल यहाँ है वज़न अमल। क्या है ये वज़न अमल? आखिरी उन्वान जो आपके सामने पेश कर रहे वो है वज़न अमल। गोया यूं कहो आखिरी नसीहत कर रहे हैं, आखिरी तंबीह कर रहे हैं, आखिरी दर्स दे रहे हैं वज़न अमल से मुतालिक, वज़न अमल से मुतालिक। बड़ी प्यारी बात है जी, बड़ी प्यारी बात। जो बात दो दो चार की तरह मुंतबिक हो जाती है ना, फिट हो जाती है, जुट जाती है, वो प्यारी होती है। तुमने तो अब तक प्यारी का मतलब भी नहीं समझा था मौलाना, तुमने समझा तेल पाउडर लगा लिया प्यारी हो गए, तुमने सुरमा बसा लिया ये प्यारी है? नहीं नहीं, दो दो चार की तरह जिसमें सच्चाई हो वो शय प्यारी है, वो बात प्यारी है, दो दो चार की तरह। अबे नमक अपनी नमकीनी दिखा दे, शकर अपनी शीरीनी दिखा दे, यही इसी का नाम हुस्न है, इसी का नाम जमाल है, इसी का नाम तू प्यारी है। इसी का नाम क्या है? ऐ शकर तू प्यारी है। ऐ भाई सुनो, हंसाओ नहीं बाबा, जल्द वक्त बहुत कम है, नहीं तो कहो कि दो बजे तक चलने दो, है कि नहीं? अखियार सुनो जी, दिलचस्पी लो, ये सब बहुत दूर से आए हुए हैं ना, कितने इसमें। हाँ आइए, शकर की शीरीनी अगर बाकी है तो अल्लाह की कसम प्यारी। नमक तेरी तेजी बाकी है, नमकीनी बाकी है तो नमक तू प्यारा है। मिर्ची तेरी तेजी बाकी है तो मिर्ची तू प्यारी है। समझ में आ गई बात? तो मैं कहता हूं ये कितना प्यारा उन्वान है। इस एतबार से बंदा बंदा जिंदगी भर नमाज पढ़ता रहा, जिंदगी भर ज़कातें देता रहा, हज पे हज करता रहा, लेकिन तौला गया लास्ट में, उसके अमल का वजन किया गया, तो जिस वक्त अमल का वजन हो रहा था, ये सामने अमल वाला खड़ा था और सोच रहा था, मालूम नहीं क्या होता है, मालूम नहीं क्या अंजाम और रिजल्ट सामने आता है, इसलिए
घबरा रहा था। अब अगर वो देखता है कि मेरे आमाल का पलड़ा वजनी हो गया तो अपने आमाल को कहता है तुम प्यारे हो, और अगर आमाल का पलड़ा कमजोर हो गया, हल्का हो गया, तो कहता है मेरे आमाल प्यारे नहीं है। तो बताओ, वजन, वजन ही फलाह की बुनियाद है, वजन ही फलाह की बुनियाद है। इसलिए मैंने कहा ये वजन, ये उन्वान सबसे प्यारा। सुनिए मौलाना, थोड़ा सा और सुनिए। आजकल बहुत सारी जगहों पर ना बे मौका मुबारकबादियां और बे मौका नेक अंजामियां लिख दी जाती। हाँ, काम ज्यादा देखकर कह दिया जाता है बहुत खूब, कामयाब इंसान। हालांकि अभी आगे एक और मंजिल है, काम तो बहुत अच्छा हुआ, काम तो बहुत हुआ, लेकिन अच्छा भी हुआ कि नहीं, पसंद भी आया कि नहीं। दुकान में कपड़े तो बहुत हैं, लेकिन मेरी शादी में चलने वाले भी हैं कि नहीं। मेरी से मुराद तुम्हारी बाबा जी, तुम्हारी शादी में वो चलने वाले भी हैं कि नहीं। अगर नहीं तो अल्लाह की कसम तुम्हारी दुकान बेकार है, तुम्हारी दुकान बेकार है। जूते तो बहुत हैं, मेरे साइज के एक भी नहीं है, तेरी दुकान फेल है। अगरचे की दिल्ली में, अगरचे की दिल्ली में है, सही है ना। अल्लाह ताला बिल्कुल अल्लाह का बंदों के साथ यही मामला। अल्लाह कहते हैं तेरे दफ्तर में नमाजें तो बहुत हैं, हज भी बहुत हैं, खर्चे भी, सदकात भी बहुत हैं, समझा। लेकिन मैं देख रहा हूं कि सब में घुन लगे हुए हैं, कीड़े लगे हुए हैं। कहीं मुकाबला मकसूद है, कहीं नाम नमूद मकसूद है, शोहरत मकसूद है। उन इबादतों के जरिए से अपना कोई दुनियावी मफाद हल करना मकसूद है। तूने मुझको कभी मकसूद बनाया ही नहीं, तो तेरे जिंदगी भर के आमाल के दफ्तर में मेरे काम की कोई चीज नहीं है, सब बेकार हो गया। इसलिए कि दुकान में तेरे पांव की बराबर कोई जूता नहीं, तो तुमने दुकान को फेल किया। अल्लाह कहते हैं मेरे मन का कोई अमल नहीं, तो मैंने फेल किया। दुकानों में जाओ तो सीखो, क्या कहते हो, ये नहीं चलेगा, ये टेढ़ा जूता है, ये छोटा जूता है, ये काला नहीं, काला है, मुझे तो लाल चाहिए। अरे नहीं, ये तो लाल है, मुझे काला चाहिए, उलट दिया मैंने जी। बात समझ रहे, आप कहते ये नहीं चलेगा, वो नहीं चलेगा, अल्लाह कहते हैं मुझको भी बहुत कुछ नहीं चलेगा। पिया जी से चाहे सुहागन वही है। वो रो रही थी, कई दिन से रो रही थी, जिसकी रुखसती होने वाली है कल। सहेलियों ने कहा क्यों रो रही है, तू तो बहुत खूबसूरत है, तू तो जाते ही मकबूल हो जाएगी। नहीं समझे, और तेरी ससुराल बड़ी मालदार है, वहां तो अंगूर और सेब और फवाके और क्या क्या, और खजूर और बादाम और चीकू, अरे वो सफेद सफेद काजू, ये सारी चीजें वहां होगी। सुनो जल्दी जल्दी भाई, तुम्हें क्या रोना। वो कहती है ठीक है, लेकिन मैं जिसके लिए बन के जा रही हूं, मालूम नहीं हजरत का जौक कैसा है, हजरत का जौक कैसा है। हजरत मौलाना हकीम अख्तर साहब नव्वर अल्लाह मरकदहू इसी मिसाल से इखलास समझाते थे, खुदा परस्ती समझाते थे, और ये मिसाल देते थे। मजमा तो शायद मुस्कुराता था, हंसता नहीं था, मुस्कुराता था, और खुद गायब रहते थे खुदा की मोहब्बत में। अगला मजमून ढूंढते थे कि अब क्या बोलूं। कहते थे कि उस दुल्हन को ये फिक्र है कि पता नहीं हजरत का जौक कैसा है, समझा। कल मैं दाल बनाऊं तो जचे कि न जचे, कि मैं हलवे बनाऊं तो पता नहीं पटे कि
न पटे। कल मैं बिरयानी खिलाऊं तो पता नहीं चले कि न चले, वो इसी में परेशान है। कहते थे बस इसी का नाम इखलास, और यहीं से मैं अब जोड़ता हूं माजी की तरफ कि इमाम बुखारी सबक दे रहे हैं कि तुम भी कोशिश करो कि तुम्हारे आमाल में वजन हो, जब वजन होगा तो उसको जचेगा। अब वजन कैसे आएगा हजरत से पूछो। हजरत कहते हैं पहला पेज खोलो। क्या कहते हैं? पहला पेज खोलो, ऐ सफा पहला सफा खोलो। जब खोला गया सफा नंबर एक तो उसमें मिला इन नमल आमालो बिन नियात। तो हजरत ने बताया कि वजन अमल, यानी अमल में वजन का आना, अमल में वजन का आना इखलास की बुनियाद पर हो सकता। और इखलास किसे कहते हैं? इखलास किसे कहते हैं? कई तारीफें मैं कर सकता हूं, बाज मवाने हैं, वरना मैं कुछ और करता, इसलिए मुस्बत अंदाज की तारीफ करता हूं। सुनिए, बोलूं इखलास की तारीफ ये है, सुनिए, कि जिसके हो गए उसके हो के रह गए। क्या कहा? बस तो अब तुमको सबक मिल गया मौलाना, बड़ी बड़ी किताबों का मुताला करने वालों, सुनो क्या सबक मिला। जिसके हो गए उसके हो के रह गए। एक अल्लाह के अगर हो गए तो अल्लाह ही के हो के रह गए मौत तक। गैर अल्लाह पर कभी एक लम्हे के लिए भी नजर न जावे, इसका नाम इखलास। अब फैलाओ तो दूर तक फैले, नजर व नयाज कभी गैर अल्लाह के लिए न हो। गैरुल्लाह से कभी ऐ पीरों के पीर, पीर दस्तगीर, मेरी मुसीबत दूर कर दे, मेरी बेटी को औलाद दे दे, मेरी बीवी को, अपने को नहीं कहता है, मेरी बीवी को औलाद दे दे। वो डरता है कहीं मुझको ना आ जा। ये इखलास के खिलाफ है। किसके खिलाफ है? इखलास के खिलाफ है। जिसके हो गए उसको उसके हो के रह गए। बात समझे? बस इखलास पर मैं समझा चुका हूं, ये थोड़ी मुनासिबत बता दी। ऐसी की फिक्र करनी चाहिए कि हमारे आमाल में जान पैदा क्या हो, और जान आएगी तो वजन बनेगा। वजन आएगा पहली हदीस से, इन्नमल आमालो बिन्नियास से। अब ये बात यहीं छोड़ता हूं, इखलास को फैलाता नहीं मैं, समझा जी। मगर ये बड़ी खूबसूरत तारीफ है जो मुहद्दिस आज़मी हजरत मौलाना हबीबुर रहमान मौवी आज़मी नव्वरल्लाहु मरकदहु ने उस वक्त की थी जब उनसे मालूम किया था हजरत शाह वसीउल्लाह साहब इलाहाबादी नव्वरल्लाहु मरकदहु ने एक आदमी को भेज करके कि पूछो इस मुहद्दिस आज़मी से कि इखलास किसको कहते हैं। तो मुहद्दिस आज़मी कहने लगे हजरत ने मुझसे पूछा है, मुझसे पूछा है। तो उठ के बैठ गए और कहा अजी जाके कह दो इखलास ये है कि जिसके हो गए उसके हो के रह गए। जी बात समझ में आई? जी अल्लाह के हो गए तो हो गए जी, और इसी को कहा जाता है ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई नहीं बस आप हैं। जिसके हो गए हो के रह गए। अब आइए दूसरा एक टॉपिक पकड़िए, छोटा छोटा जल्दी जल्दी कीजिए। मैंने कहा मज़ामीन बहुत थे, किताबु तौहीद एक लफ्ज अभी आपको हमने पढ़ाते हुए उसके मज़ामीन को कुछ बताया था। ये ज़ैली एक बाब है, ज़िमनी एक बाब है, और इसका एक बाप है यानी मोटा बाब है, जो माउल अबवाब है यानी जिसको किताब कहते हैं, वो है किताबु तौहीद। किताबु तौहीद आखिर में मुसन्निफ रहमहुल्लाह ने तौहीद का उन्वान क्यों रखा? बस सीधी सी बात, बहुत कुछ कहा गया, सीधी सी बात कह दो कि असल में तौहीद, तौहीद को आखिर में लाकर इशारा कर रहे हैं, सबक दे रहे हैं कि दुनिया से जब जाओ,
दुनिया से जब जाओ और तुम्हारा आखिरी सांस हो तो तौहीद का सरमाया लेकर जाओ। क्या सब छोड़ दो चले, तौहीद का सरमाया लेकर जाओ। तौहीद अगर लेके चले गए मौलाना, जरा समझे, तौहीद अगर लेकर चले गए तो आगे की सारी मंजिलें आसान है, और तौहीद ही में कच्चापन है तो सारे हज बेकार है, शहीद की शहादत बेकार है, तहज्जुद गुजार की रकातें बेकार हैं, मुहद्दिस का मुहद्दिस होना बेकार है, अल्लामा का अल्लामा होना बेकार है, अगर साथ में तौहीद नहीं है। तौहीद नाम है किसका? खुदा जैसा है, खुदा जैसा है हम वैसा ही उसको मानते हैं, इस तरह से कि वैसा फिर किसी को नहीं मानते। ये हुई पूरी तौहीद। लफ्जों के दायरे में रहकर पहले समझा चुका हूं कि बाबे तफील से वहदत से मुश्तक है। बाबे तफील की एक खासियत निस्बत है। तौहीद का मतलब निस्बतुल वहदत इलल्लाह ताला, अल्लाह की तरफ वहदत की निस्बत। अल्लाह हर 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 सिफत में यकता है, ला शरीक है, ला मसील लहू वला नदीद लहू वला नजीर लहू, कोई उसका सानी नहीं। ये तौहीद, चाहे उलूहियत के एतबार से और चाहे रबूबियत के एतबार से और चाहे अस्मा और सिफात के एतबार से, किसी भी एतबार से खुदा का कोई सानी नहीं। ये तौहीद है। और फिर उसी के मुक्तजा पर चलना, तौहीद पर कायम रहना, उसी के मुक्तजा पर चलना, तौहीद पर कायम रहना है। मसलन आपने खुदा को ही माना, काजी हाजात, मुश्किल कुशा, माबूद, सबसे बड़ा, सब कुछ अल्लाह ही को माना, और जिंदगी भी आपने उसी में गुजार दी और कहा माबूद आप हैं, अब्द मैं हूं, तो आपके खिलाफ नहीं चल सकता, आपके खिलाफ नहीं सुन सकता, आपके खिलाफ नहीं कर सकता। ये तौहीद के मुक्तजा पे अमल है। आपके खिलाफ मैं न जाग सकता, न सो सकता, न खा सकता, न पी सकता। कोई खिलाए उससे झगड़ तो लूंगा, कोई कुछ गलत बोलवाए उससे लड़ तो लूंगा, और नौबत आई तो खून भी बहा लूंगा, तेरे नाम पे प्यारा हो जाऊंगा, आपका गर्दन कटवा दूंगा, मिट जाऊंगा और कह दूंगा मुझे असीर करो या मेरी जुबा काटो, मेरे ख्याल को बेड़ी पिना नहीं सकते। ये कैफियत पैदा हो, इसी को कहते हैं तौहीद है। ये तौहीद है, एक तौहीद के मुक्तजा पर बाकी रहा। ये ढेर सा माल पेश किया अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफ़ा सहमी की खिदमत में, रूमी बादशाह ने, किसकी खिदमत में, सहाबी रसूल की खिदमत में। जी नाम अब्दुल्ला इब्ने हुज़ाफ़ा, मगर मैं तो सहाबी कहूं तो ज्यादा अच्छा लगता है, इसलिए कि सिर्फ इन्हीं की नहीं, जिनसे सहाबी की यही सिफत थी, इनको पेश करो जब भी यही जवाब देंगे, उनको पेश करो जब भी यही जवाब देंगे। क्या कि जब ढेर सी दौलत पेश की, लालच दिखाई और कहा हो जाओ ईसाई, तो कहा इन्होंने क्या कहा, कहा कारून की दौलत जमाने भर के मालो जर, अगर ईमान के बदले मिले हम थूक दें उस पर। यह तौहीद की शक्लें बता रहा हूं। बहुत सा मैंने कहा ना, बहुत अनामीन है फैलाने के। मौलाना मैं फैला नहीं रहा हूं, कपड़ा दिखाते हैं ना दुकान में, खाली प्लास्टिक से निकाल के रख रहा हूं। उसके बाद एक काम और होता है, बोलो, फैलाना। ये फैला नहीं रहा हूं जी, वरना मजा तो बहुत आ रहा है जी। चाहता है कह दूं या लैलो तुल व या नौमो जुल, जी सुने हुए हो कहीं तो दोहरा रहे हो, तर्जमा आता भी कि नहीं आता। अच्छा खैर, कोई हरज तो नहीं मौलाना अहमद सर, चलेगा जी। जी हजरत लुकमा दो। तौहीद बता रहा था
मैं कह रहा हूं कि ये आखिर में तौहीद क्यों लाए? बता दूं मैं दूसरा जवाब, मैं लास्ट में प्लेट में जो बोटी आखिर में उठाऊं और लास्ट तक छोड़े रखूं, दलील है कि वो सबसे लजीज है मेरी निगाह में। मैं चाहता हूं कि मेरे खाने का खात्मा लजीज टुकड़े पर हो। आप भी शायद ऐसे ही होंगे, अगर ऐसे नहीं है तो आपसे तौबा करो, वरना खात्मा फिर शायद मशकूक हो जावे। लजीज पर खात्मा करोगे तो इंशाल्लाह लजीज हालत पर खात्मा होगा। फितरत और मिजाज का भी तो दखल होता है। आखिरी बोटी कौन सी खाते हो? लजीज जी, लजीज जी। इमाम बुखारी आखिर में ला करके कहना चाहते हैं सबसे लजीज एक कलमे वाले के लिए यही उनवान होना चाहिए कि वो अब मरते मरते सारे आमाल को, तो अगर उसकी फिक्रे ओढ़े तो जरा सा बोझ पड़ जाएगा। सबसे अहम चीज जो है वो तौहीद है, ईमान है, वो बचा के ले जाने की कोशिश करे। बार बार याद आई हदीस, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब से कहा था ना, ख्वाजा अबू तालिब से, चचा मियाँ कह देते एक मरतबा क्या ला इलाहा इल्लल्लाह तो तौहीद हो जाती, मैं फिर सब कर लेता। मौलवी जी तुम जब चलते हो, समझा, गंगा ताप्ती गंगा से कहो कि जी, और टिकट पहले से मिला नहीं तो एक चालू टिकट ले लेते हो और घुस जाते हो, किसी ने कहा चालू से सीट मिल जाएगी, क्या कहते हो? अरे मेरा टीसी मेरा नाना है ना, क्या कहते हो? हाँ, वो कहता है मेरा मामू है ना, तो कहा फिर टिकट ही क्यों लेते? बोले कि अगर टिकट भी नहीं लोगे तो नाना की भी नहीं चलेगी, मामू की तो और मुश्किल है। मजमून समझ में आ गया? अरे अबू तालिब यूं कहना चाहते थे, अरे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहना चाहते थे कि चचा मियां टिकट ले लो ना कलमे का, टिकट ले लो ना जन्नत का, ला इलाहा इल्लल्लाह बोल दो, फिर आगे नाना है ना, चाचा है ना, भतीजा है ना, इंशाल्लाह संभाल लेगा आपको। हर मोड़ पर रब्बे कायनात से लड़कर जन्नत में अपने बाजू में बिठाने का हौसला करके दिखा देगा। लेकिन टिकट तो ले लो, वरना जब टिकट नहीं तो टीसी से भी नहीं बात बन पाती, क्यों बगैर टिकट के कदम रख दिया? बात सही है, इसलिए इतनी अहम चीज है। वरना अबू तालिब वो थे, अबू तालिब वो थे, बस बात लंबी हो जाएगी, कि जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर तरह साथ दिया था, किस्मत में नहीं था। वरना कहते थे वलकद अलिमतु बिअन्न दीन मुहम्मदी मिन खैर अदियानिल बरियत दीना, मुझे पता है मोहम्मद का दीन सबसे अच्छा है। अरे बाबा पता है तो फिर आते क्यों नहीं? तो मैं कहता हूं जिसको पता हो फिर भी ना आए तो सच यह है कि लापता है। सच है लापता है जी। और कहते थे कभी कभी, मेरे भतीजे मेरे होते हुए तुमको कोई आंख नहीं दिखा सकता, क्या कुछ नहीं किया, अच्छा हर तरह से किया था, समझा। मक्के वाले जब कैसे करते थे तो ये कहते थे दूर से भोंक लो चले हैं, कुत्ते भूखा ही करते हैं, मेरे भतीजे को छू के तो देखो ना अबू जहल, खोपड़ियों के 70 टुकड़े हो जाएंगे। कजब तुम वो बैतिल्लाह नुब्जी मोहम्मद, क्या समझते हो? बहुत कुछ कहा, मैं अभी उसमें टाइम नहीं ले रहा हूँ इसलिए कि घड़ी बहुत तेजी के साथ भाग रही जी, और आप मुझसे ज्यादा ये बातें जानते हैं, तो ये तौहीद समझा रहा हूँ। होगी बात, कहो कि जी तौहीद, आखिर में तौहीद क्यों पेश की? उसकी एक वजह, दो वजह बता चुका, एक तीसरी वजह वो जमाने के एतबार से बता रहा हूँ कि उस वक्त में मसले तौहीद में अल्लाह की सिफात के सिलसिले में, अल्लाह की सिफात के सिलसिले में कुछ फ़िरक़े ज़ाल्ला ने नए नए नज़रियात बनाए थे, जैसे बाज़ क़दरिया, बाज़ मुतज़ला, बाज़ जहमिया, इन लोगों ने नए नए अफकार बनाए थे जिससे
तौहीद असली शरई मुतासिर होती थी, इस वजह से हजरत ने तौहीद सही का तारुफ कराने के लिए इधर 1096 सफे पर मुस्तकिल एक उनवान कायम किया और वहां से फिर इसको चलाया और 1129 तक इसको रखा, समझा, और हर जगह अल्लाह की किसी न किसी सिफत को साबित किया। असल में ये जिनका नाम मैंने लिया अल्लाह की सिफात के कायल नहीं थे, हालांकि अल्लाह की सिफात दो तरह की हैं और दोनों साबित थे। ये बता दूं थोड़ी सी एक इल्मी बात आपके कान में आ जाए, जी आपके कान में है जी, मैं आपको सबक सुना रहा हूँ। देखिए, एक है सिफात ज़ात और एक है सिफात अफ़ाल, अल्लाह की सिफात ज़ात और सिफात अफ़ाल। जी बात लंबी हो जाएगी, ये सुनिए, अशअरिया का और मातुरीदिया का थोड़ा सा इख्तलाफ है, सुन लीजिए। अशअरिया कहते हैं अल्लाह की जो सिफात ज़ात है उनसे अल्लाह अजल में भी मुत्तसिफ था, अब तक मुत्तसिफ रहेगा, कभी हुदूस नहीं, बीच में कभी हुदूस नहीं, अल्लाह से कभी वो सिफत मुनफक नहीं, अलग नहीं, और वो सात सिफात हैं सिर्फ। कितनी हैं? सात। हयात, इल्म, कुदरत, तीन हो गई, इरादा, सम, बसर, तीन और हो गई, छह हो गई, कलाम, कलाम वकल्लम अल्लाहु मूसा तकलीम का सात। ये सिफात ऐसी हैं, सुनो, कि जो अल्लाह की सिफात ज़ात कहलाती है, या शरीय समझा रहे हैं, इसमें सब इत्तेफाकी की सिफात हमेशा खुदा के साथ रही, ये बुनियादी सिफात कहलाती है। हयात, इल्म, कुदरत, इरादा, समع, बसर, कलाम, इससे कभी खुदा की जात अलग नहीं रही एक सिकंड और सिकंड के किसी हिस्से में भी। मसलन हयात अल्लाह के लिए लाजिम है अजल से अबद तक, ठीक है, तो कभी एक सिकंड के लिए भी उसकी जिद यानी हयात का इन्फिकाक और मौत का तरायान अल्लाह के ऊपर नहीं हुआ। इस तरह सातों को कह लीजिए, और सिफात अफाल किसको कहते हैं, तो ये लोग कहते हैं कि सिफात अफाल ये बनती रहती हैं और जुदा होती रहती हैं, बनती रहती और खुदा से फिर जुदा होती रहती हैं। कहा इसका इस तरह से इसको समझ लीजिए कि सिफत फेल, सिफात अफाल अल्लाह की इन सात सिफतों में से किसी सिफत का किसी चीज से किसी अमल से जब ताल्लुक बनता है तो सिफत फेल तैयार होती। थोड़ा सा अभी थोड़ी मिसाल से समझ जाएंगे। कहा कि अल्लाह की एक सिफत मिसाल के तौर पर कुदरत है, अब इस सिफत का किसी फेल से ताल्लुक हुआ तो एक नई सिफत वजूद में आ गई, वो क्या कि अल्लाह ने अपनी कुदरत दिखाई तो तेरे घर में एक गुड्डू पैदा हो गया। देखो तो ये तखलीक की सिफत पैदा हो गई, बस अल्लाह खालिक हो गया, अल्लाह खल्लाक हो गया, समझ में आ गई बा? ये किसका असर है? कुदरत का। आपके घर में कल तक रोटी नहीं थी, आज अल्लाह ने अपनी कुदरत उधर जोड़ दी रोटी के साथ तो तेरे टोकरे में भी रोटी आ गई। कल आपको 14 सेगे याद नहीं थे लेकिन खुदा की कुदरत और इरादे ने इधर थोड़ा सा रुख कर दिया तो खोपड़ी में 14 गर्दाने आ गई, समझ गए? अब आगे बढ़ता हूं। तो ये अशअरिया ने सिफत ज़ात को और सिफत अफ़ाल को समझाया। मातुरीदिया को भी सुन लीजिए, मातुरीदिया थोड़ा दूसरे अंदाज से समझाते हो, बहुत आसान। वो कहते हैं अल्लाह की वो सिफत के जिसकी एक जहत से खुदा मुत्तसिफ होता है
और उसकी मुतजाद जहत से मुतसिफ नहीं होता, वह सिफत अफाल है। सिफत जात तो इनके यहां भी वही साथ है, सिफत अफाल में सिर्फ इख्तलाफ है। क्या कहते हैं कि जिसकी जिस सिफत की एक जहत से खुदा मुतसिफ हो, अभी मिसाल से आ जाएगी अकल में बात, बिल्कुल अगर बोटी कड़क हो ना तो मायूस नहीं होना, फेंक नहीं देना, पैसा लगा है, स्टू लाना, जलाना, थोड़ी देर इंतजार करना, फिर देखना क्या रौनक पैदा होती, कभी फेंकना नहीं, और इतना भी न बने तो इधर ला के रख देना। बात सही कही मैंने, बस बैठोगे अभी थोड़ा बताऊं जी, सुनिए कहीं कहीं थोड़ी इल्मी बात भी तो समझना चाहिए जी। क्या मैं कह रहा था, मिसाल कह रहा हूं उसकी, अल्लाह की जो सात सिफात है बुनियादी, हयात, इल्म, कुदरत वगैरह, ठीक है, ये वो सिफात हैं कि इनसे तो अल्लाह मुत्तसिफ है, इनकी जिद से अल्लाह मुत्तसिफ नहीं है, इसकी मुतजाद जहत से अल्लाह मुत्तसिफ नहीं, यानी अल्लाह में हयात है तो उसकी जिद मौत नहीं है, अल्लाह में कुदरत है तो उसकी जिद अज्ज नहीं है, अल्लाह में इल्म है तो उसकी जिद जहल नहीं है। तो जिस सिफत से खुदा मुत्तसिफ हो और उसकी जिद से मुत्तसिफ ना हो उसको सिफत जात कहते हैं। हो गई बात, अब आगे सुनिए, जिस सिफत से खुदा मुत्तसिफ हो और उसकी जिद से भी मुत्तसिफ हो, उसकी जिद से भी मुत्तसिफ हो तो इसको कहते हैं सिफत अफाल। जिस सिफत से खुदा मुत्तसिफ, इसी को पहले दूसरी ताबीर में कह रहा था, किसी सिफत की एक जहत से खुदा मुत्तसिफ हो और उसकी मुतजाद जहत से है, उस सिफत से मुत्तसिफ हो और उसकी जिद से भी मुत्तसिफ हो, इसको कहते हैं सिफत अफाल। ये मातुरीदिया का कहना है, जैसे एहया जिंदा करना अल्लाह की सिफत है, तो इमातत मुर्दा करना भी तो अल्लाह की सिफत है। आ गई अकल में, लेकिन पहले क्या था, हय्युन जिंदा है अल्लाह, तो उसकी जिद मय्यतुन, ये अल्लाह की सिफत नहीं है। खैर, इस तरह की अभी थोड़ी सी बात आप समझे कि कुछ सिफात अफाल होती हैं, कुछ सिफात सिफात अफाल होती है, कुछ सिफात ज़ाद। इसमें आगे चल करके फिर इख्तलाफ हुआ इन लोगों के दरमियान, दूसरे फिरकों के दरमियान, कि अल्लाह की कोई सिफत है कि नहीं, उस मसले को अभी यहीं छोड़ देते। उनमें से एक सिफत ये भी है कि अल्लाह कभी मुतवज्जे होता है अमल की तरफ तो अल्लाह अमल को वजन करने वाला बन जाता है। अल्लाह ताला वजन को अमल करने क्या है, अमल को वजन करने वाला बन जाता है। तो अल्लाह की सिफात में एक सिफत है वजन करना, इसीलिए अल्लाह ने अपनी तरफ मंसूब किया, वनदउल मवाजीनल किस्त लियौमिल कियामा। ये थोड़ी मुश्किल बात थी लेकिन छिड़ गई तो कह दिया। अब आगे सुनिए जल्दी जल्दी, कहते हैं भाई ये उनवान है वजन अमल का, और वजन अमल में मुनकरीन वजन ने, यानी कि मोतजला, जहमिया, कदरिया ने ये कहा कि वजन अल्लाह नहीं करेंगे। जहां जहां वजन की बात आई है उससे मुराद अदल है, लेकिन अल्लामा इब्ने बत्ताल ने लिखा है कि अहले सुन्नत वल जमात का और जमहूर अहले सुन्नत वल जमात का इस पर इत्तेफाक है कि वजन हक है, वजन होगा। इसी तरीके से बाज लोगों ने अबू इसहाक जज्जाज की तरफ मंसूब किया है, गो ये नस्बत बाज के यहां मशकूक है, कहते हैं कि उन्होंने भी ये कहा है कि अजमा जमी अहलुल सुन्नत वल जमा अला अन्नल वजन हक, कि वजन किया जाना हक। और उन लोगों ने कुरान की आयतों के साथ, जो कुरान की आयतें
हदीस से भी इस्तिदलाल किया। आयतें तो ये हैं, एक ये है वनदउ अल मवाजीन अल किस्त, हम तराजू कायम करेंगे। मुतज़िला कहते हैं नहीं, तराजू राजू नहीं होगी, तौलना नहीं होगा। अब यहाँ टाइम होता तो आपको बताया जाता अल्लाह ने क्या ताबीर इख्तियार की है। अल्लाह को मालूम था कि कुछ एड़े पैदा होंगे, क्या मालूम था? कुरान ने सारे एड़ों का पहले से जवाब दे दिया अल्लाह ने, कुरान में सारे एड़ों का मालूम था कि शिया पैदा होंगे जो सहाबा पर उंगली उठाएंगे। तो अल्लाह ने बहुत कुछ कहा, उलाइक हुमुल फाइजुन सहाबा, उलाइक हुमुल राशिदुन सहाबा, उलाइक हुमुल मुफ्लिहुन सहाबा। और ये भी था कि कोई ऐसा पैदा होगा 2020 के बाद उसके आसपास में, कहेगा कि आधे सहाबा ऐसे और आधे सहाबा ऐसे, इशारा समझो। तो अल्लाह ने कह दिया अजी व कुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, तुम कौन हो बंटवारा करने वाले, हमने तो कुल्लन से, हमने तो कुल्लन से जन्नत का वादा कर दिया। तुम अपनी अपनी कब्र की फिक्र करो, नहीं समझे जी, इशारा समझिए। पहले से ऐसा लगता जितने फिर के उठे सबका पहले से वही जवाब छुपा हुआ, समझा? तो मुतज़िला का, मुतज़िला तो पैदा हुए इधर हसन बसरी वगैरह के जमाने में, हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने में, उसके बाद फिर, लेकिन जवाब कुरान के नुजूल के वक्त आ चुका था। अल्लाह को मालूम था कुछ खोपड़ियां ऐसी बनेंगी जिसमें ये ख्याल पकेंगे, उबलेंगे, नहीं समझे जी, क्या कि वजन नहीं होगा। तो अल्लाह ने पहले कह दिया وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, हम तराजू कायम करेंगे, इंसाफ वाली तराजू। और कहीं यूं है कि इंसाफ के लिए, इसका दो तर्जमा है, अल-क़िस्त का लिल-क़िस्त या अल-मवाज़ीन ज़वातिल-क़िस्त, समझ में आ गई बात? एकदम साफ बिल्कुल मुतज़िला कर रहे थे, अभी मैं बताता हूं कैसे रद है। और दूसरी जगह कहा वल वज़्नु यौमइज़िन हक फअम्मा मन सकुलत मवाज़ीनुहु फहुवा फी ईशतिर राज़िया वअम्मा मन खफ्फत मवाज़ीनुहु फहुवा फी फउम्मुहु हाविया। ठीक है, देखिए हर जगह वजन वजन है कि नहीं। मुतज़िला ने कहा जहां भी कुरान में आया है वजन बोलकर इंसाफ और अदल करना मुराद है। क्या मुराद है? इंसाफ करना और हाँ अदल करना मुराद है, वजन नहीं होगा। अल्लाह ताला ने यहाँ पहले ही जवाब दे दिया नज़उल मवाज़ीन, हम तराजू भी रखेंगे और इंसाफ भी करेंगे और तुम दोनों मिला के एक ही काम कर रहे हैं। कुछ देख रहे? अगर एक ही काम करना होता तो खाली एक लफ्ज बोलते, लेकिन दोनों इसलिए बोल दिए कि उनका मालूम था कि वो आके उल्टी सीधी तशरीह करेंगे। तो कहा नदउल मवाजीन, तराजू भी लटकाऊंगा और लिल किस्ते इंसाफ भी दिखाऊंगा। तो वो चुप हो गए। चुप तो क्या होंगे, चुप तो क्या होंगे, लेकिन चुप हो गए जी। आइए आगे, अब एक बात थोड़ा सा समझे, थोड़ी सी समझे, इन लोगों ने इनकार क्यों किया वजन का? वो कहते हैं कि असल में जो आमाल होते हैं, जो आमाल होते हैं, आदमी अमल करता है और वो ख़त्म हो जाता, वो आराज होते, उसका कोई बका नहीं होता। बंद करने क्या कर, दुआ भी करने चलेगा, चलें अभी? ठीक है, बैठो भाई, जब बैठना है तो थोड़ी देर ये मज़मून पूरा करके फिर आगे कर देता हूँ। हाँ मेरे भाइयों, वो क्या दो तीन वजह कहते हैं, जरा इसका भी मज़ा ले लीजिए। वो क्या कहते हैं, अगर तौलें अल्लाह, वाकई तौलें, तो उसके लिए तौली जाने वाली कोई चीज़ चाहिए, जिस्म चाहिए, उसको रखेंगे ना। और हम नमाज पढ़ते हैं तो जैसे एक अमल हुआ वो ख़त्म, अभी रुकू किया सजदे में गए तो रुकू गायब, किया तो गायब हो गया, सजदा किया वो गायब हो गया, नहीं समझे? बोले रब सुबहान रब्बी अल आला, दुआ,
ढूंढ रहा हूं कहां है, वो गायब हो गया। तो जब है ही नहीं तो तलेंगे कैसे? वो इसको इसको दूसरे अंदाज से कहते हैं, बड़े माकूली थे ना, समझा, वो अपने को माकूली समझते थे। तो क्या कहते हैं, ये चीजें जो आमाल हैं ये सब के सब आराज हैं, और आराज को बका नहीं, या बका तो है, दूसरी बात कहते हैं कि बका अगर माने भी तो अजसाम नहीं। क्या तीसरी बात कहते हैं कि अगर अजसाम माने भी बिल फर्जिल मुहाल माने भी तो इसकी जरूरत नहीं, इसलिए कि वजन वो करे जिसको बेवजन के पता ना चले कि कितनी नेकी है और कितनी बदी है। अल्लामुल गयूब को तो सब पता है कि इसमें कितनी नेकी है और कितनी बदी है, फिर वजन क्यों करेगा। तीन बातें कही उन्होंने, एक तो कहा आराज, दूसरे कहा इनके अजसाम नहीं आमाल के, तीसरे क्या कहा, इंसाफ करना मकसूद है और वो बगैर तौले भी जानता, यही बात ना। तीनों का जवाब दे दूं, पहले तो आराज समझे मौलाना जी, आराज किसको कहते हैं, इसलिए कि हमारे कई तलबा ऐसे भी होते हैं जो 14 साल पढ़ते हैं और 14 सहगे भी याद नहीं हो पाते, इसलिए मजबूरन थोड़ा समझाना पड़ता जी। ऐसे ऐसे जल्दी नहीं मिलेंगे, एक भी ये तफहीम है, तमसील है। आराज किसको कहते हैं मौलाना बता दूं, ये जो आप मुस्कुरा रहे हैं ना, कहो कि जी नहीं तो मुस्कुरा लो, ये जो आप मुस्कुरा रहे हैं तो यहां दो चीजें हैं, एक है आपका लब होठ और एक है उस पर बिखरी हुई मुस्कुराहट, दो चीजें हैं। ये सर पर देख रहा है किधर मुस्कुराहट, अरे पागल, सर पर कहीं मुस्कुराहट होती है, कहां होती है, लबों पे जी, समझा। एक शेर आ रहा था इसके लिए रुक गया था जी, नहीं हो दो बज जाएगा। सुनिए, एक है आपका लब यानी होठ और एक उस पर है ये बिखरी हुई मुस्कुराहट, दो अलग अलग चीजें हैं ना। जो मुस्कुराहट है वो आराज है, जो होठ है वो अजसाम है। बात समझ में आ गई जी, इसको इस तरह फर्क कर सकते हैं, जिसको अलग से दिखाया ना जा सके, पेश न किया जा सके, जो तन्हा अपनी जात में मौजूद ना हो सके, किसी दूसरे मौजूद का वो मोहताज हो, उसे आराज कहते हैं, और जो किसी का मोहताज नहीं है दूसरी शय का, उसे अजसाम, और उसे जो है मादा कहते हैं, उसे अजसाम कहते हैं, ये समझ लीजिए ठीक है। उसे कभी आयान भी कहते हैं, मुख्तलिफ नाम है उनके। तो आपका होठ मुस्कुराहट का मोहताज नहीं है, लेकिन मुस्कुराहट आपके होठ की मोहताज, कुवते गोयाई आपकी वो जुबान की मोहताज है, लेकिन जुबान कुवते गोयाई की मोहताज नहीं है। इसलिए ये तबस्सुम ये अर्ज है, आराज के कबील से है, यही कहते हैं कि आराज का अलग से वजूद नहीं होता, तो नम आमाल का जिस्म नहीं तो उसका वजूद नहीं, तो तोलेंगे कैसे जी। अब इसका जवाब बस एक ही बात कहता हूं, सबका जवाब हो जाएगा, वो ये कि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया है, इन्नल आमाल ततजसद, इन्नल आमाल ततजसद, आमाल जितने हैं सबकी एक शक्ल आखिरत में बना दी जाएगी। मौलाना क्या आमाल की, जो यहां नक्काली करते हैं इनकी उनकी, हो सकता है कि बंदर की शक्ल में बना दिए जाओ, जो यहां मक्कारी करते हैं और चालाकी से जीत जाते हैं, हो सकता है लोमड़ी की शक्ल में उनको बना दिया जावे, इसलिए कि लोमड़ी को जितनी चालाकी आती किसी को नहीं आती, नहीं आती। कौआ मामा, किसी ने कहा कौआ के मुंह में जो लुकमा है, लोमड़ी तू जमीन पर रह करके उस दरख्त वाले कौए से छीन ले तो समझूं, कहने लगी इनाम रखो, नहीं समझे। खैर,
थोड़ी देर में उसने छीन ही लिया। नीचे से कहती है, कौवा मामा आप जब बोलते हैं काँव काँव, क्या उस वक्त रौनक होती है, क्या समा होता है। बस वो कहता है, क्या क्या कह रही है, जैसे ही काँव बोला और क्या बोला, फ लुकमा गिर गया। लोमड़ी ने ताली बजा दी, मेरा पहला नंबर। जो इस तरह की चालाकियां कर कर के लोगों को बेवकूफ बना बना करके, बात समझे, अपना काम निकालते हैं दुनिया में, ऐसों को अल्लाह महफूज रखे लोमड़ी की शक्ल में बना देंगे। जैसे किरदार यहां होंगे, अब जा रही बात ख्वाब की तरफ, जैसे आपके मुकद्दर बनने वाले होते हैं, ख्वाब भी वैसे ही नजर आते हैं। कितने ख्वाब की ताबीरें मैंने न बताते हुए साल में बता दी, एक बता दूं क्या हूं जी, वही बता देता हूं जी जी, जाने दीजिए। बस ये जो छोटा सा ख्वाब आप देख रहे हैं, मैं फिजा में उड़ रहा हूं, आज परिंदा बन गया हूं और फिजा में ठंडी हवाओं में उड़ रहा हूं, इशारा है कि इंशाल्लाह आप जिस मैदान में हैं, उस मैदान में, उस फील्ड में रहते हुए अल्लाह खुशगवार माहौल में आपको तरक्कियाते जायदा से मालामाल करेंगे। परिंदा फिजा में जाके मस्ती पाता है, वो सख्ती नहीं पाता है, वो कहता है मसीह की तो तलाश थी, तुशाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में, नहीं तेरा नशे मन कसर सुल्तानी की गुंबद में, है कि नहीं। और एक ख्वाब की ताबीर बता दूं, कभी होता है कुछ दिखता है कुछ, जैद ने देखा कि मैं मस्जिद के मिंबर पर खड़ा होकर के पेशाब कर रहा हूं, और सुबह वो शर्मा रहा था मुझसे पूछने के लिए, पूछूं कैसे पूछूं, अभी कहीं दो थप्पड़ न पड़ जाए कि मेमनी में मूत रहा है, नहीं समझे, लेकिन पूछ ही दिया उसने। ताबीर उसकी यूं बताई गई कि इशारा यह है कि तेरी सुल्ब से इंशाल्लाह ऐसा लड़का जन्म पाएगा जो किसी बड़ी मस्जिद का खतीब बनेगा। बात नहीं समझे। अब देखिए, कभी होता है कुछ, इसीलिए अल्लामा इब्ने कय्यिम ने कहा, क्या कहा, अल्लामा इब्ने कय्यिम ने कहा, इसी तरीके से शाउरुल्ला मुहद्दिस देहलवी ने कहा और कई मुहद्दिसीन ने कहा कि आप समझें कि आलम कुल आलम दो हैं, एक आलम मुशाहदा है, एक आलम अमसाल है। आलम मिसाल, आलम मुशाहदा, ये जो दिख रहा है कि वो मूत रहा है यानी पेशाब कर रहा है, समझ में आ रही बात, ये मुशाहदा है कि वो पेशाब कर रहा है, लेकिन उसकी कोई मिसाली मुराद है, उस जैसी कोई पोशीदा मुराद है। तो मिसाल में ये दिखा कि आगे एक कोई मौलूद जन्म लेने वाला, समझा। तो कई कभी कई एक शय कभी आलम मुशाहदा में होती है किसी शक्ल में, आलम मिसाल में होती है किसी शक्ल में। अब हदीस में आ जाइए, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लबन की दूध की ताबीर इल्म से और दीन से फरमाई, लिबास की ताबीर दीन और दयानत से फरमाई, होगी बात। क्या पता चला, जिस चीज का, समझा, जिस चीज का कभी कभी का मुशाहदा में जो चीज किसी और शक्ल में होती है, हकीकत उसके पीछे कोई और छुपी होती, ऐसे ही आप समझिए एक चीज दुनिया में आराज की शक्ल में है, लेकिन हो सकता है कि उसको किसी जिस्म की शक्ल में दिखा दिया जावे, जिस्म की शक्ल में दिखा दिया जावे। जैसे शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह और बाज़ बुजुर्गाने दीन ने देखा
बाजारों में कई लोगों के चेहरे जानवरों जैसे, कोई कुत्ता दिख रहा है, कोई कुछ दिख रहा है, कोई कुछ दिख रहा है, कभी कभी खुल जाता है अहलुल्ला पर। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आपने सुना है कि वजू करने वाले के पानी को देख करके समझ जाते थे गुनाह कबीरा करके आया। उस पानी में एक दूसरी चीज दिख रही थी, बस ऐसी समझो हमारे अमल यहां होते हैं जिसकी शक्ल नहीं, जसद नहीं, लेकिन दूसरी जगह जसद उसका फौरन बना दिया जाता। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह ने इसी को कहा है वजदु मा आमिलू हाजिरन की तफसीर में, कहते हैं कि वो वहां वही पाएंगे जो यहां करके गए होंगे, वहां हाजिर पाएंगे। पाएंगे का मतलब यह है कि यहां अमल किया तो दिखा नहीं, लेकिन वहां अपना वजू पाएंगे, अपनी नमाज पाएंगे, इसलिए कि जैसे ही यहां इन्होंने किया वहां जिस्म बन गया। अब बन गया तो वहां महफूज है, बातें तो सब समझ में आ रही, बन गया तो महफूज है। शाह साहब ने इसकी तफसीर की है वो वजदू मा आमेलू हाजिर, हाजिर पाएंगे। खैर इन लोगों ने कहा था मोतजला वगैरह ने कि आराज है, जिस्म नहीं है, तोलेंगे कैसे, हो गई बात ना। हमारा तो एक ईमानी जवाब भी है मौलाना, क्या ईमानी जवाब ये है कि साहब ला इज्तिहाद फिल अमरिल मंसूस, ला इज्तिहाद फिल अमरिल मंसूस, नस आ गई, मसला मंसूस हो गया, नस कुरानी आ गई, नस नबवी आ गई, मसला मंसूस हो गया, मंसूस हो गया, तो अब इज्तिहाद की गुंजाइश नहीं मुज्तहिद के लिए, तो तुम्हारे जैसे कच्ची अकल वालों के लिए अकलबाजी की कहां गुंजाइश बाकी रहती। मुतज़िले से कह रहा हूँ मौलाना, आपसे नहीं कह रहा। आप तो अकले ताम के मालिक हैं, सफेद को काला बता दे और काले को मुझे मालूम है, हो गई बात ना जी। अब जब नस में बात आ गई कि वल वज़्न यौमइज़िन हक, जब हक है तो फिर वजन होगा। अब अकल में तुम्हारे आए कि ना आए, आराज शाम की हम तकरीर नहीं जानते, बस उन्होंने कह दिया। ये ईमानी जवाब है और एक जमानी जवाब है आज का, आज के जमाने का, कि साहब पहले तो ये बात अच्छी लगती थी तुम्हारे मुंह से कि जिस्म नहीं है तो कैसे वजन करेंगे। आज दुनिया में ऐसी मशीनें हो गई कि जिस्म नहीं जिन चीजों का उसका भी वजन बता दिया जाता है। बुखार का वजन, हरारत का वजन, टेम्परेचर का वजन, इंग्लिश तुम बोलो, जहां मैं अटक जाऊं वहां तुम बोलो। मौलाना बराबर बोल रहा जी जी। ऐसे ही आज कितनी चीजें नाप तौल ली जाती हैं, वजन भी हो रहा है, कैल भी हो रहा, जबकि उसका जिस्म नहीं। आज की चीजें बता रहे हैं। और अब क्या है जी, बस यही कहो ईमानी जवाब के ऊपर से जब आ गई बात तो आ गई, हमारी अकल में आए कि ना आए। किसी जमाने में यह बात कही जाती थी कि कुत्ता झूठा कर देवे तो मिट्टी क्यों, मिट्टी क्यों नहीं समझे, सहाबा ने कभी क्यों नहीं किया, अल्लाह के नबी ने कहा मिट्टी लगा दी, कहते बात आ गई तो आ गई, जिसके हो गए उसके हो के रह गए, नहीं समझे, कुछ बीच में अटके लटके रहे, मिट्टी क्यों, पेशाब करो पाखाना करो तो मिट्टी नहीं लगाओ और वो कुत्ता छू क्यों। आखिरकार एक मशीन ने जमाने की बता दिया कि कुत्ते के लुआब में कोई ऐसी चिकनाहट होती है, लुजूजत होती है कि मिट्टी ही उसका इलाज है, हो गई बात। तो हमने अपने दीन का मदार इस पर रखा ही नहीं है कि अकल, बात लंबी हो जाएगी फिर सुनिए। कहते हैं मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह कि अकल के सिलसिले में तीन किस्म के ख्यालात, क्या कहा, हाँ तीन किस्म के, एक तो एक जो है वो इफरात का शिकार है और एक तफरीद का शिकार है और तीसरा जो ख्याल है वो मुतदिल है। वो क्या कहा कि देखो अकल से
ऐसा नहीं कि बिल्कुल काम न लिया जाए, और ऐसा भी नहीं कि पूरा काम लिया जाए, बल्कि ऐसा कि कुछ लिया जाए कुछ न लिया जावे। तकरीर हो गई। मिसाल के तौर पर उन्होंने यही मिसाल दी कि एक पहाड़ पर चढ़ना है, तो अब एक आदमी है इफरात का शिकार, मैं तो अपने घोड़े के से ही घोड़े समेत ही चढ़ के रहूंगा। फ गया वो चढ़ा, बाद थोड़ी देर उलट गया। आपने देखा कहा ये अहमक है, इफरात है इसके यहां, जहां अकल का मैदान नहीं वहां भी अकल चला रहा। और कहा कि एक बेवकूफ ऐसा था जिसको सोने में ज्यादा मजा आता, ज्यादा सोचता वोचता नहीं था। तो क्या कहता है, जब घोड़ा ऊपर तक नहीं जाएगा तो काय को घोड़ा ले जाऊं, ऐसे ही पैदल ही चलूं। अब वो चला अपने घर से पहाड़ तक, आते आते थक गया, इतना थक गया कि ऊपर चढ़ने का हौसला ही नहीं रहा, सो ये भी नहीं चढ़ सका, वो भी नहीं चढ़ सका, उलट गया, ये भी नहीं चढ़ सका, न इफरात वाला न तफरीत वाला। और एक तो आपकी जमात थी, इन लोगों ने क्या कहा, हम अपने घोड़ों से पहाड़ तक जाएंगे और उसके बाद पहाड़ की चट्टानों पर अपने पांव की ताकत से चढ़ेंगे और गारे हेरा जरूर देखेंगे। तो तुम लोगों ने माशाल्लाह देख लिया, नहीं समझा जी। ये हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने ये बात कही, कहा कि ऐसी मोतजला से कहो अकल कहीं तक चलाओ, और उसके बाद जहां देखो कि घोड़ा उलटने वाला है अब छोड़ दो अकल, अब आगे दूसरा सामान अख्तियार करो, नसूस को लो। किसको लो? इसलिए कि अकल क्या कहती है जी, क्या अकल में ये बात आती है कि आपके इतने छोटे से मोबाइल में पूरा क्रिकेट का मैदान आ रहा है, पूरे यूके का शहर दिख रहा है, मक्का मदीना दिख रहा है, लाखों इंसानों का हज दिख रहा है, और मेरे इतने से मोबाइल में जबरदस्त लाइब्रेरी महफूज है, जब जिधर क्लिक करूं उधर से उबल कर आ जावे, कुछ अक्ल में आने वाली चीज है। लेकिन कुल्लु शयइन हाजिर, कुल्लु शयइन हाजिर, पता चला अकल तेरा कोई एतबार नहीं है। बहरहाल मैंने इस पर थोड़ी सी लंबी गुफ्तगू कर दी और रिवायत सुना देता हूँ। कहते हैं सूरह बकरा और सूरह आले इमरान कयामत के दिन साएबान की शक्ल में हाजिर होंगी, बदली की शक्ल में ये सूरतें हाजिर होंगी, पढ़ने वाले के लिए छतरी बनकर आएंगी। देखो जिस्म में आई कि नहीं, दूसरी शक्ल में आई कि नहीं, इसलिए अमल तो ले जाएंगे। अब एक छोटी सी बात और पकड़ते जाइए, गुजरते जाइए, वो ये है, कहते हैं मोतज़िला, उनकी तीसरी बात का जवाब है, वो कहते हैं कि जब अल्लाह को इल्म है कि कितना बुरा किया कितना अच्छा किया तो इंसाफ करने के लिए काफ़ी है, फिर तौलने की क्या ज़रूरत है। जवाब क्या कहूँ, जवाब, अल्लाह को तो सब पता था तू पैदा होगा तो क्या करेगा, लेकिन तेरे को क्यों पैदा किया पूछना अल्लाह से। मोतज़िला से कह रहा हूँ जी, पूछ अल्लाह से कि तू जानता था कि मैं पैदा हूँगा तो मोतज़िली बनूंगा और खामखा का फिरका पैदा करूंगा, फिर अल्लाह ने क्यों पैदा किया, ज़रूर उसमें कोई हिकमत है। हिकमत से खाली तो कोई चीज़ होती ही नहीं जी। वो बच्चे ने नहीं कहा था, अंग्रेज ने जब पूछा उस्ताद से कि इस बच्चे को अल्लाह ने नाबीना क्यों बनाया, क्या हिकमत है, उस्ताद जब ही जवाब आगे पीछे ढूंढ रहे थे तो बच्चा कहता है मैं जवाब देता हूँ, सुन अंग्रेज मुझे इसलिए नाबीना बनाया कि तेरे जैसे मनहूस का चेहरा ना देखूं। क्या जवाब है जी। मौली अहमद को भी मजा आ गया जी जी, फिर से दौरे में दाखिला ले लो, है ना। अच्छा जी सुनिए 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 बच्चों सुनिए, आपको यही काम करना है, जवाब से मुतमिन करना है, इसलिए कि तौहीद के बाप के साथ और रद्द अलल जहमिया का उनवान है। उस जमाने में फितना जहमिया थे तो उनका रद्द किया गया, आज के जमाने में फितना आज के बातिल फिरके हैं, शकीलियत है, कादियानियत है, और दूसरी उनकी अख्वात है, इन्न और उसके अख्वात, नहीं समझे जी। ये आपको हल करना है, और इस छोटे बच्चे की तरह से जिसने कहा कि मुझको अल्लाह ने नाबीना इसलिए बनाया कि तेरे जैसे मनहूस का चेहरा न देखूं, ऐसा जवाब आपको तैयार रखना। बात समझे कि नहीं समझे, ये है अर्रद्दो अलल जहमिया।
हथौड़ा लेके चलो, पाना लेके चलो, मौका ना मिले तो हथौड़े ही चला के चूरा कर दो, मौका मिले तो ढंग से कस दो। ढंग से कसने में ये होगा कि फिर खोल भी सकते। अभी समझे नहीं उसका हासिल, सुनिए। अब चलिए थोड़ा सा आगे पढ़ते हैं। हाँ, सिर्फ ये जवाब सुन लीजिए, इंसाफ करेंगे तो फिर तौलेंगे क्यों? जवाब, इस इत्माम हुज्जत के लिए अल्लाह वजन करेंगे। किसके लिए? इत्माम हुज्जत के लिए। और इत्माम हुज्जत क्या है? अगर न तौलें, उसको जहन्नम में डाल दें, उसको जन्नत में डाल दें, तो वो जहन्नम में रह करके बदमाश चिल्लाएगा, कहेगा कि तौले होते ना तो मैं बच जाता, तौले होते ना तो बच जाता। जैसे तुम कहते हो वो फला हजरत के यहाँ इम्तिहान होता ना तो मेरा पहला नंबर आता। तो जुबान बंद करने के लिए इत्माम हुज्जत के तौर पर अल्लाह यहां लटका देंगे दोनों के। देख, तेरी रात ऐसी, तेरा दिन ऐसा, तेरी खलवत ऐसी, तेरी जलवत ऐसी, ताकि जुबान खामोश हो जाए। तो पहला मकसद वजन से इत्माम हुज्जत। नंबर दो, इजहारे करामत। तौलेंगे तो नेकों को जो जन्नत देंगे ना, तो इनका मजीद शरफ और फजल खुलेगा। मौलाना, मैं आपको ये अपना कलम, अपना रोमाल ऐसे ही दे दूं, लो बेटा, तो लोग समझेंगे गरीब वरीब समझ के दे दिया होगा। लेकिन मैं अगर ये ऐलान करके दूं कि इस बच्चे को इसलिए दे रहा हूं कि जामिया की नाक जो कभी कभी बहती भी, लेकिन बहरहाल क्या है, नाक है, दौरे की शान है। अब बताओ, आपको मैं चुपके से कलम देता तो ज्यादा आपका इकराम होता या ये कि ये तकरीर करके शरफ जाहिर करके देता? जब किस में इकराम है, दूसरी शक्ल में कि पहली शक्ल में? तो अल्लाह मुतीईन को, मुस्लिमीन को जन्नत देंगे इकराम जाइद को जाहिर करने के लिए, इकराम मजीद को जाहिर करने के लिए। यूं ही नहीं दे रहा हूं, इसलिए दे रहा हूं कि इसने खलवतों में भी मुझे याद किया, मस्तियों में भी मुझे याद किया। तुम तो मुसीबतों में भी दुआ लेने के लिए कहीं और जाते थे, मुझे कभी नहीं कहा, लगता था मैं तेरा खुदा नहीं था। अरे मांग लेते मुझसे, मैं तो सबका खुदा हूं ना। खैर, तो एक दूसरी दो इल्लत हो गई ना, क्या हो गई? बहरहाल बस दो ही समझिए, इसलिए अल्लाह ताला वजन करेंगे। और उसके बाद कुछ और भी बातें कही हैं कि इसमें अल-क़िस्तास का एक लफ्ज़ है जिसको कहा गया इंसाफ के माना में है, और वो रूमी ज़ुबान का लफ्ज़ था, कुरान में आ गया। तब एक मसला मुहद्दिसीन ने मुस्तकिल उठाया कि कुरान में गैर अरबी अल्फाज आए हैं या नहीं। इमाम शाफी और उनके कुछ साथी, समझा, बड़ी शिद्दत से इनकार करते हैं, नहीं नहीं आ सकते, कुरान अरबी है। बिलिसानिन अरबियिन मुबीन, कुरानन अरबिया, इसलिए गैर अरबी कैसे आएंगे? लेकिन इमाम सुयूती आए और कुछ दूसरे मुहद्दिसीन आए, अल्लामा ताजुद्दीन सुबकी आए, हाफिज़ इब्ने हजर अस्कलानी आए। इन लोगों ने कहा कि भाई आप तो हजरत ठीक कह रहे हैं, लेकिन हमें तो कुरान में मिल रहा है, आना तो नहीं चाहिए, मगर कुरान में दिख रहा है तो क्या करें? कुरान में रूमी लफ्ज़ भी है, फारसी लफ्ज़ भी है, यानी अजमी बहुत अल्फाज हैं। एक साहब ढूंढ के लाए कुछ, समझा जी, 24-25 वो लाए, फिर एक साहब कुछ और लाए, फिर एक साहब 70 के करीब उन 70 ले आए, समझा, और कुल जोड़ा तो 120 कलेमात कुरान में गैर अरबी। तो इमाम में सुयूती ने एक रिसाला लिख दिया, अल मुहज्जब फीमा वक़ा फिल कुरान मिन अल मुअर्रब, के कुरान में, ये रिसाला अल इतकान में छपा के साथ छपा हुआ है, उसमें वो सब अल्फाज उन्होंने दिखाए। एक आध दो बता देता हूँ, देखिए, अलम तर कैफ में, अलम तर कैफ बेसाबिल फिल मिन सिज्जील, सिज्जील असल में ये फारसी में था, संगे गिल, तो जब वहां से उठा के इधर लोग लाए, अरब में चलने चलाना शुरू हुआ,
तो कुछ कुछ बदल दिया, सिज संगे को गाफ को हटा दिया और कुछ तो हो गया सिज जिल। समझ बात आई ना? काफूर जो कुरान में, क्या वो कपूर और कापूर से बना हुआ, कुछ बात समझ में आ रही? लेकिन पा हरफ अल्लाह को भाया नहीं, इसलिए कुरान में आया नहीं। और मैं पहले कहा करता हूं, जब कोई इस कमरे की चीज उस कमरे में तुम ले जाते हो चुपके से, तो कुछ ना कुछ बदल देते हो कि नहीं बदल देते, ताकि वो आए भी तो जल्दी से समझ ना पाए। अबे चूड़ा उसका उठा के लाए लेकिन पैकेट अपनी डाल दिया। तो उधर से ऐसे अल्फाज कुरान मजीद में 120 है। ये भी एक बात थी, ये भी आपने सुन ली जी। और ये कहा मुहद्दिसीन ने तत्बीक देते हुए दोनों कौलों के दरमियान कि असल में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की बात को इस पर महमूल करो कि कुरान की शान यह है कि गैर अल्फी अल्फाज ना आए, लेकिन जो आ गए ना तो असल में यह है कि वो पहले पहले अजम से चलकर अरब में आए और अरब में आकर के अरबी बन गए, फिर जब कुरान आया तो उसमें आ गए। तो जिस वक्त कुरान आया उस वक्त वो अरबी थे, और जिन लोगों ने कहा कि अरबी नहीं है उन्होंने माजी का एतबार किया। बात साफ हो गई, जल्दी से हो गई बात जी। तो कहने का खुलासा यह है कि कुरान में गैर अरबी अल्फाज हैं, लेकिन अरबी होकर आए, इसलिए उनको ये भी कह सकते हैं कि वो अब गैर अरबी नहीं है। हदीस सुन लीजिए जी। به قال حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل بن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه। امام بخاري رحمه الله عليه کا انتخاب اتنا خوبصورت ہوتا ہے جی، اخر میں ابو ہریرہ کو لیا ہے، سمجھے نا؟ بھوک کی وجہ سے پڑے رہتے تھے، کس کی وجہ سے؟ ہاں، کہنے لگے مولویوں एक नसीहत तो ये की मैंने अपने उनवान से, अर रद्दो अलल जहमिया, यहाँ से तहरीमा बांध लो और हिम्मत बधा लो, हिम्मत बना लो, इरादे बना लो, प्लान बना लो कि बुखारी ने जमाने के फिरके जाल्ला की तरदीद का काम किया है तो हमको भी अपने जमाने की के फिरके जाल्ला की तरदीद का बोझ उठाना है और उसका उसके सेहरे से अपने आप को सजाना इंशाल्लाह। और मैंने सबक के दौरान बीसियों मरतबा कहा कि कभी कोई इबारत नहीं पढ़ सकता तो ये ना समझे कि हम कुछ नहीं कर सकते, बस औकात उनसे ज़्यादा कर सकते, न माने तो इस फील्ड में चल के देख जी। अब आगे की बात मैं कहता हूँ, देखिए क्या चल रही थी बात। हाँ, तो अबू हुरैरा को लाए, कहने लगे तुमको भी अबू हुरैरा जैसे दिन देखने पड़ सकते हैं, मगर उन्होंने बारगाह नबूवत से दूरी को पसंद नहीं किया, तुम भी मदरसों से किताबों से उलूम शरीयत से दूरी को पसंद मत करना। और एक और छुपी हुई बात है, वो समझ लो तो मुस्कुरा दोगे राजस्थानियों, क्या है बता दूं? वो कहते हैं अबू हुरैरा इब्तिदा में तो लुकमे लुकमे के मोहताज थे, भूख से गशी आ जाती थी, समझा, लेकिन बाद में एक मालदार घराने में शादी हुई, क्यों? हाँ, शाही घराने में, खानदान में एक शादी हुई इनकी, और ऐसे पैसे ओहदे भी मिल गए, पैसे भी मिल गए, और जो कपड़ा लोगों को शादियों में नसीब नहीं होता ये नाक पोछने के लिए इस्तेमाल करते। एक मरतबा हाथ में कपड़ा था रेशम का, कत्तान का, और नाक साफ किया, कहने लगे बखिन बखिन ले अबू हो रहे रहा, अबू हो रहे रहा, तेरा भी कैसा अच्छा दिन आ गया, तेरे अच्छे दिन आ गए, नहीं समझे? तो इशारा ये है, मुस्कुराओ, इशारा ये है कि शुरू में अगर 10 साल 5 साल तुमने कुछ कुर्बानियां दे दी तो अबू हुरैरा की तरह हो सकता है कि कोई अच्छे दिन तुम्हारी जिंदगी में आए, और यकीनन आएंगे। अभी भी लोग कहते हैं मौलवी के बदन पे जो कपड़ा होता है ना, हमको तो शादियों में भी नसीब नहीं होता, और इनकी किस्मत में जितनी बोटियां हैं और जैसी बोटियां हैं, बड़े बड़े मालदारों को नसीब नहीं, और जितनी बोटियां हैं, समझा, वो भी इधर से डालता लीजिए हजरत, ये भी डालता लीजिए हजरत। खैर, ये सब बात हो गई ना, ये अबू हुरैरा को लाके बता रहे। अब आगे कहते हैं कलिमतान हबीबतान अलर्रहमान, कलिमतान हबीबतान अलर्रहमान, खफीफतान अललिसान, सकीलतान फिल मीज़ान, सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। एक खत्म तो यहाँ हुआ,
और एक ख़त्म जब मस्जिद में होगा तो वहाँ हदीस पर कुछ मुस्तकिल गुफ्तगू करने की कोशिश की जाएगी। काफ़ी वक्त हो गया जी। हदीस का तर्जमा यह है कि दो कलमे अल्लाह को बड़े प्यारे। अल्लाह को प्यारे होने का मतलब कि जो इसे पढ़ता है वो प्यारा हो जाता है, वो प्यारा हो जाता है जी। रहमान की निगाह में, वो भी अल्लाह ने कहा, रहमान की निगाह में बड़े प्यारे। सब हर हर लफ्ज़ में नुक्ते, खफीफताने अलल लिसान, पढ़ने में बड़े आसान ने, बोलने में बड़े आसान ने, सकीलताने फिल मीज़ान, मीज़ान में बड़े वज़ने। एक बीच में एक इख्तलाफी मसला था, वो भी छोड़ दिया गया, आखिरत में क्या तौला जाएगा। एक कौल है कि असहाब आमाल को तौला जाएगा यानी इंसानों को, एक कौल यह है कि सुहफ़ आमाल को तौला जाएगा यानी दफ्तर को, एक कौल यह है कि आमाल को तौला जाएगा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस तीसरे कौल की तरफ, और इमाम राजी अल्लामा आलूसी रूहुल मानी वाले, और इमाम कुर्तुबी तफसीर कुर्तुबी वाले, इमाम राजी फखरुद्दीन राजी तफसीर कबीर वाले, इन तीनों का मसलक किया और दूसरे बहुत सारे लोगों का कि सुहफ़े आमाल तौले जाएंगे। इमाम बुखारी, अबू ज़ुरा राजी, अबू हातिम राजी, समझा, ये हजरात कहते हैं कि आमाल तौले जाएंगे। हाफिज इब्ने कसीर, हाफिज इब्ने कसीर अल्लामा इबाद इमादुद्दीन, जिन्होंने तफसीर कसीर तफसीर इब्ने कसीर लिखी, उनका कहना है कि अजी सब होगा, असहाबे आमाल भी तौले जाएंगे, आमाल भी तौले जाएंगे, सुहफ़े आमाल भी तौले जाएंगे। और इब्नुल हिदायह ये कहता है कि असल में इस तौलने में सामने वाले बंदे का इकराम दिखाना और कम बख्तों की शनात को बताना है, और दोनों चीज लजीज है। मुजरिमों की उस वक्त सजा बताएं, ये भी लजीज है, और मुतीन का इनाम दिखाएं, ये भी लजीज है। इसलिए जब दोनों लजीज है तो अल्लाह चाहेगा कई मर्तबा ये मंजर सामने आए, तो एक मर्तबा अमल वाले को तौला जाएगा, बस लोगों को मजा आएगा, फिर सुहफ़े आमाल को और फिर खुद आमाल को। तो कई मर्तबा ये मंजर, ये फिल्म, ये नक्शा सामने से गुजरेगा, कई मर्तबा उसका लुत्फ आएगा। बात समझे? ये अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने ये बात फरमाई है तत्बीक के लिए जी। जी सकीलता ने फिल मीज़ान, सुबहानल्लाही व बिहम्दिही सुबहानल्लाह। अब आप पूछना चाहते हो पंजुम वालो ससुम वालो, ये दोनों कलमे क्यों इतने प्यारे? जवाब, अल्लाह कहते हैं कि मेरे ताल्लुक से बंदे के मुंह से मैं जो सुनना चाहता हूँ, मैं जो सुनना चाहता हूँ वो सब इसमें आ गया। तुम भी तो मुंतजिर रहते हो ना कि जब इनाम मिले तो मेरे बारे में अच्छा अच्छा कहा जाए, जो नहीं हूं वो भी कहा जाए, तुम्हारा तो ये जहन है। बात समझे जी? हाँ, ये इंसान का मिजाज है कि मैं जो नहीं हूं वो भी कहा जाए, इसलिए कि खुद कहते रहते हैं कि मैंने जो तैयारी की है, फला फला किताबें देखी, पागल कहेंगे। अच्छा खैर, दिलचस्पी लीजिए, क्या कहा? अल्लाह ताला चाहते हैं कि मेरे बंदे मुझे ये कहें ये कहें ये कहें, लेकिन बंदा महदूद, खुदा के कमालात ला महदूद, फिर बोले तो कैसे बोले? यही तो कहा था कहने वालों ने अल्लाह से, अल्लाह ने कहा तू ये कह दे मैं समझूंगा, सब कह दिया। ऐसे ही अल्लाह ने अपनी सिफात का दो खाना बना दिया, दो किस्म बना दी, एक सिफात इजलाल, एक सिफात इकराम। सिफात जलाल और सिफात इकराम। वयबका वजहु रब्बिक जुल जलाल वल इकराम। अब इसको उलमा ने दूसरे अंदाज में कह दिया, अल्लाह की कुछ सिफात सलबिया हैं, कुछ सिफात सबूतिया हैं। सलबिया, अल्लाह में ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं। अल्लाह धोखेबाज नहीं है, जालिम नहीं है, आजिज नहीं है, गाफिल नहीं है, बेरहम नहीं है, नहीं है, नहीं है, ऐसी सिफात को सिफात सलबिया कहते हैं। और अल्लाह में ये है, अल्लाह करीम है, रहीम है, हलीम है, रज़ाक है, बे मांगे देने वाला करीम है,
मौती है वगैरह वगैरह, ये सिफाते सबूती है। अल्लाह में कोई ऐब नहीं है, ये सुभान अल्लाह। और अल्लाह में हर हुस्न है, हर कमाल है, वल्हम्दुलिल्लाह। अब दोनों को जब जोड़ दिया सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम, अल्लाह कहते हैं मैं जो चाहता था तुम्हारे मुंह से सुनना वो तूने सुना दिया, इसलिए तेरे तुमने अपने बस का पेश कर दिया तो मैं तेरा हो गया। हज़रत अल्लामा कासिम नानोती रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि इस वजीफे का ये असर हो सकता है कि बंदा खुदा का महबूब हो जाए, और खुदा का जब महबूब हो जाएगा तो महबूब जो कह दे आशिक और महिब कभी उसके खिलाफ नहीं करता, बल्कि अपना फैसला बदल देता है। तेजी से जा रहे थे टू व्हीलर पर या फोर व्हीलर पर, समझा, अचानक यू टर्न लेकर के घर आ गए, मैं समझ गया फोन किसका आया, मैं समझ गया फोन क्यों। एक ही हस्ती है जिसकी वजह से अपनी प्लानिंग फेल कर दी जाती। अल्लाह ताला मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपना प्लान कभी कभी फेल कर देते हैं, कर दिया है, और महबूबों दूसरे महबूबों के लिए भी कर देते हैं। हदीस में है ना, वह इन मिन इबादिल्लाह मन लौ अक्समा अलल्लाहि लअबरहू, अल्लाह कहते हैं मैंने अपने कुछ मेरे बंदों में कुछ ऐसे भी हैं उनको वो मकाम मैंने दिया है कि वो अगर कसम खा लें कि आज ऐसा होगा और मैंने लिखा है कि नहीं होगा तो मैं वो काट के होगा लिख देता हूं, इसलिए कि मेरे यार ने कह दिया कि होगा, तो उसकी लाज रखना याराना का तकाजा है। याराना नहीं समझते, याराना का तकाजा है, दोस्ती का तकाजा है, मेरे दोस्त ने कह दिया, बता दूं चुपके से। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा किबला इधर कर दो, पहले इधर था, कहा ना 16-17 महीना इधर, मगर पैगंबर को ये अच्छा लगता था तो बार बार ऊपर देख रहे हैं। अल्लाह ताला कहते हैं महबूब मैं समझ रहा हूँ, कद नरा तकल्लुब वजहिक फिस समा, मैं देख रहा हूँ बदल दूंगा, काहे को घबराते हो, बदफलन वल्ली अन्नक, बदल दूंगा बदल दूंगा बदल दूंगा, मगर फिर भी देख रहे हैं। अल्लाह ने कही दिया ले फवल्ले वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम, ले जा। बच्चा जिद करता है तो अम्मा क्या करती है, ले जा। पता चला महबूब की वजह से फैसले बदल दिए जाते हैं, तो बच्चा महबूब है कि नहीं है। बस इतने पर खत्म करता हूं, बाकी तो इसमें मैंने शुरू में कहा बहुत अनावीन है, बातें ही नहीं अनावीन बहुत हैं। आपका इतनी देर तक बैठना, अल्लाह ताला दुनिया की भी और आखिरत की भी सुरखरुई का जरिया बना दे, अल्लाह किसी का मोहताज न बनाए। और जब आखिरत का सफ़र शुरू हो तो अल्लाह इज्जत और इकराम के साथ मंजिल तक पहुँचाए। अक्तफी अला हादा व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لك الحمد بما هديتنا إلى الإيمان ولك الحمد بما هديتنا إلى الإسلام ولك الحمد بما هديتنا إلى القرآن اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم اجز عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله اللهم اجز عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أنت الله اللهم أنت الله لا إله إلا أنت اللهم أنت الله لا إله إلا أنت اللهم أنت نور السماوات والأرضين اللهم أنت عماد السماوات والأرضين اللهم أنت الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم اللهم إنا نسألك العفو
والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة اللهم إنا نسألك عيشة نقية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم إنا نسألك اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء لي خيرا اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء لنا خيرا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم أكرمنا ولا تهنا اللهم أعطنا ولا تحرمنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم أنت ربنا ورب السماوات والأرض اللهم أنت ربي وربنا ورب كل شيء اللهم أنت الله اللهم أنت الله لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت اے اللہ ہم سب آپ کے بندے ہیں آپ ہمارے خالق ہیں مالک ہیں رزاق ہیں ہمارے لیے کریم ہیں حلیم ہیں یا اللہ یا اللہ ہر حسن آپ کے اندر میں موجود ہے یا اللہ ہم آپ کے بندے ہیں بندگی اب تک ہم میں نہیں آئی اے اللہ بندگی کی بھیک مانگنے آئے ہیں یا اللہ آپ کے کرم سے آج ایک لمبی طویل خوبصورت مجلس نصیب ہوئی یا اللہ اس کرم کے صدقے میں اے اللہ ہماری دنیا بھی آباد فرما دے آخرت بھی آباد فرما دے یا اللہ آپ ہمارے اے اللہ خالق ہیں مالک ہیں ہماری ہر ہر ضرورت کے آپ ذمہ دار ہیں ہر ہر ضرورت پوری کرنے والے ہیں یا اللہ ہم آپ کے بنانے سے دنیا میں آئے ہیں یا اللہ از خود کوئی نہیں آیا ہے یا رب کریم اپنے فضل سے آپ کے منشا کے مطابق جینے والا بنا دے آپ کی اطاعت کرنے والا بنا دے اے اللہ یا اللہ جس مبارک کتاب کے تعلق سے یہ اجتماع یہاں ہوا ہے یا اللہ اس کتاب کی برکتوں میں ہمارا بھی حصہ بنا دے اس کتاب کی وجہ سے اللہ جس پر آپ نظر کرم ڈالنے والے ہیں جس پر رحم کرنے والے ہیں ان تمام میں ہمارا بھی شمار فرما لیں اس لسٹ میں ہمیں بھی شامل فرما لیں یا اللہ اے اللہ ہم ہر طرح کی کمزوری کے حامل ہیں سارے عیوب ہمارے اندر میں ہیں ساری کمزوریاں ہمارے اندر میں ہیں یا اللہ پھر بھی آپ نے اتنی مبارک مجلس عطا فرمائی ہے اتنی مبارک کتاب سے نسبت عطا فرمائی ہے اے رب کریم یہ آپ کا کرم ہے یہ آپ کا کرم ہے آپ نے اپنی ذات کو کریم کہا ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ نا اہلوں کو بھی اللہ آپ عزتیں دیتے ہیں ان کی مرادیں دیتے ہیں یا اللہ جب اتنا کرم فرمایا ہے تو اللہ مزید کرم فرما کر اگلی منزلوں میں بھی کامیابی نصیب فرما لے اے اللہ زندگی کے اگلے مراحل میں بھی اللہ کامیابیاں لکھ دے یا اللہ کامیابیاں لکھ دے یا اللہ کامیابیاں لکھ دے دنیا کے اعتبار سے بھی مولا لکھ دے آخرت کے اعتبار سے بھی مولا لکھ دے یا اللہ ہم آپ کے سامنے بھکاری بن کر آئے ہیں اتنی دیر تک یہ جو مجمع بیٹھا رہا وہ بھی نوجوانوں کا اے اللہ جن پر نیند کا بھی غلبہ آرام کا بھی تقاضا اور جوانی کی یہ عمر آزادی کی یہ عمر مگر معلوم ہے کہ اس کتاب کی کچھ برکتیں ہیں اس کتاب پر آپ بڑی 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 فضیلتیں نازل فرماتے ہیں اے اللہ اس کتاب کے توسط سے ہمارا مقدر بنا دیجئے مقدر بنا دیجئے مقدر بنا دیجئے تو لکھ دے گا تو کون ہے اس کو ٹالنے والا تو لکھ دے گا تو کون ہے اللہ اس کو مٹانے والا تو لکھ دے گا تو کون ہے اس کو بدلنے والا اے اللہ روزی لکھ دے اے اللہ روزی لکھ دے اے اللہ پاکیزہ روزی لکھ دے
वसी रोजी लिख दे, बा बरकत रोजी लिख दे। या अल्लाह मोहताजी कभी ना आवे, गुर्बत कभी ना आवे, या अल्लाह जिल्लत ना आवे, ऐ अल्लाह मनहूस रोजियां हमारे घर में ना आवे, या अल्लाह बेबरकत रोजी हमारे घर में ना आवे, ऐसी हमारी तकदीर लिख दीजिए, ऐसा मुकद्दर लिख दीजिए। मौला कलम तेरा है, कलम तेरा है, पावर तेरा है, ऐ अल्लाह ये बंदा भी तो तेरा है, ऐ अल्लाह ये बंदे भी सब तेरे हैं, हम सब तेरे हैं, तेरा कलमा पढ़ते हैं, तुझे रब मानते हैं, ईमान है देता तू ही है, अल्लाह सबब से जोड़ के देता है, तो कहीं कहीं हमें धोखा जरूर हो जाता है, मगर ईमान छुपा होता है कि सबब में भी डालने वाला तू ही होता है, दवा में शिफा डालने वाला तू ही है, ऐ अल्लाह रोजी में भूख मिटाने की सिफत डालने वाला तू ही है, ऐ अल्लाह, ऐ अल्लाह अपने फजल से हम सबको नवाज दीजिए, अपने फजल से नवाज दीजिए। या अल्लाह हम इल्म के भिखारी बनकर यहाँ जमा हुए, हमारे माँ बाप ने यहाँ इल्म की तलब के लिए भेजा है, ये तलबाए अजीज जो यहाँ दुनिया की रंगतों को छोड़कर, दुनिया के वसी मैदानों को छोड़कर, बाजारों को छोड़कर, शहरों को छोड़कर, अल्लाह इस चार दीवानी में जो जमा हुए हैं, सिर्फ इसलिए कि इनके माँ बाप ने कुरान सीखने के लिए भेजा है, कुरान से अपने सीनों को आबाद करने के लिए भेजा है, हदीस के मोती जमा करने के लिए भेजा है, अल्लाह इन बच्चों को, इन तमाम हाजिर तलबा को, तमाम मदारिस के तलबा को उनके माँ बाप से ज्यादा उन्हें नसीब फरमा दे, अल्लाह माँ बाप की आंखों की ठंडक बना दे, दिल का सुरूर बना दे, उनकी इज्जत वकार बना दे, अल्लाह उनकी दुनिया में भी और आखिरत में सुरखुरी के लिए जरिया बना दे। या अल्लाह कितने घरों में, अल्लाह कितने घरों में मोहताजी है, गरीबी है, रोजी रोटी की तंगी है, मगर फिर भी उन्होंने यहाँ भेजा है, या अल्लाह इसीलिए तो तेरे नबी ने कहा था, मैं बाद में आने वाले, बाद में आने वाले अपने उम्मतियों और भाइयों को देखना चाहता हूँ कि वो मुझसे बहुत दूर होंगे, बहुत बाद में आएंगे, लेकिन फिर भी मेरे नाम पे जमा होंगे, फाका को पसंद करेंगे, कच्चे घरों में रहना पसंद करेंगे। अल्लाह ऐसे जज्बात वाले इन अपने बंदों को नवाज दीजिए, अल्लाह नवाज दीजिए, अल्लाह नवाज दीजिए, अल्लाह घर की तंगी दूर कर दीजिए, मकान की तंगी वसात में बदल दीजिए, रोजी की तंगी दूर कर दीजिए, जिन घरों में झगड़े हैं झगड़े दूर कर दीजिए, जिन घरों में बेचैनियां हैं बेचैनी दूर कर दीजिए, बीमारियों को शिफा में बदल दीजिए। या अल्लाह, अल्लाह इसमें कितने ऐसे हैं या अल्लाह जिनके जिनके घरों में अल्लाह बीमारियां जन जगह ले चुकी हैं और मुजमिन बीमारियां, बड़ी बड़ी बीमारियां उनका साथ नहीं छोड़ रही है। या अल्लाह आज की इस महफिल की बरकत से, हदीस पाक की बरकत से, इस महबूब किताब की बरकत से, इन हदीसों के रावियों की बरकत से, सहाबों की बरकत से, या अल्लाह कुर्बानी वालों की कुर्बानियों की बरकत से, अल्लाह सबकी मुश्किलात को हल कर दीजिए, सबकी मुरादें पूरी कर दीजिए। या अल्लाह जो बिस्तर पर हैं उन्हें सेहत याब कर दीजिए। या अल्लाह जो आपके पास पहुँच चुके हैं, आपके पास पहुंच चुके हैं, कितने ऐसे हैं जो यहाँ से चलकर आपकी बारगाह में हाजिर हो गए, उनके लाडले मदरसे में हाफिज बन रहे, आलिम बन रहे हैं, कुरान सीख रहे, तफसीर हदीस सीख रहे। अल्लाह ऐसे तमाम मरहूमीन की पूरी पूरी मगफरत फरमा दीजिए, जन्नतुल फिरदौस नसीब कर दीजिए। और अल्लाह हम सब जब आपके पास आए, आपकी तरफ आने का सफर शुरू हो, इज्जत और वकार हमारे साथ जोड़ दीजिए, इकराम जोड़ दीजिए, इज्जत जोड़ दीजिए, सुरखरुई मोहला जोड़ दीजिए। या अल्लाह जब आपकी तरफ सफर हो, जुबान पे कलमा जारी कर दीजिए। ऐ रब्बे करीम, अल्लाह जब हशर हो, अपने हबीब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोदों में जगह दे दीजिए, इबादुर रहमान में शामिल फरमा लीजिए। ऐ रब्बे करीम, अल्लाह दुनिया में जब तक रहें इज्जत का सांस लेना नसीब हो, ऐसी जिंदगी लिख दीजिए। या अल्लाह दीन की खिदमत के लिए सलाहियत अता फरमाइए,
اے اللہ ہم سب مدرسوں میں اسی لیے جڑے ہیں، معلوم ہے کہ باہر میں روزیاں زیادہ مل رہی، باہر میں پیسے زیادہ ہیں، مگر یہ طلبہ کی ٹیم، یہ علماء کی ٹیم صرف قرآن کی نسبت پر، حدیث کی نسبت پر، دین کی خدمت کے جذبے سے اللہ ان مدارس سے جڑے ہوئے ہیں۔ یا اللہ ان پر نصرت کا سایہ شامل کر دیجئے، نصرت کا سایہ ڈال دیجئے، یا اللہ مدد کا سایہ ڈال دیجئے، اے اللہ ان کے گھروں میں برکتیں ڈال دیجئے اور دین کے کام کی صلاحیتیں عطا فرما دیجئے، اے اللہ دل دماغ کشادہ کر دیجئے، حافظہ مضبوط کر دیجئے۔ یا اللہ ایک طالب علم جب اپنے استاد سے ملتا ہے تو دنیا کے لیے دعائیں تو کم کرواتا ہے، حافظے کی دعائیں کرواتا ہے، حافظے کی کمی کی کڑھن پیش کرتا ہے۔ اے اللہ کتنے اخلاص کی اور کتنی اچھی فکر کی یہ بات ہے، اے اللہ ایسے تمام طلبہ اور علماء کو یا اللہ حسن درایت عطا کیجیے، قوت فہم عطا فرمائیے اور قوت حفظ نصیب فرمائیے۔ یا اللہ دنیا میں جتنے لوگ بنے ہیں رب کریم آپ کے بنانے سے بنے ہیں، یا اللہ جتنے بنے ہیں سب آپ کے بنانے سے بنے ہیں، یہ بخاری بنے، اتنے محبوب بنے کہ نبی کا سلام ان کو پہنچ رہا ہے، یا اللہ آپ نے بنایا ہے، اے اللہ آپ نے بنایا ہے، جن اسباب سے بنے ہیں ان اسباب کو اللہ آپ ہی نے ان تک پہنچایا ہے۔ یا اللہ ہم پر بھی ایسی نظر کرم کر دیجئے، ہمارے ساتھ بھی ایسا فضل کر دیجئے، ایسی نصرت شامل کر دیجئے۔ یا اللہ کوئی ہمارا گناہ، ہماری خامیاں اگر رکاوٹ بن رہی ہیں تو اللہ آج کی اس مجلس کی برکت سے ان خامیوں کو بھلا دیجئے، یا اللہ بھلا دیجئے، ہمارے ذہن کو اللہ ابو حنیفہ جیسا ذہن بنا دیجئے، حافظہ بخاری جیسا عطا کر دیجئے۔ اس زمانے میں جیسی صلاحیتوں کی ضرورت ہے مولا ویسی صلاحیت نصیب فرما دیجئے، ویسی صلاحیت نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ یا اللہ کتابوں کا نور نصیب فرما دیجئے، اے اللہ ان کتابوں تک پہنچنے میں جتنے لوگ معاون اب تک بنے ہیں سب کو جزائے خیر عطا فرمائیے۔ اے اللہ یہ ادارہ کے بانی اور محتمیم حضرت مولانا غلام محمد صاحب استانوی، اللہ آپ ان کو بہت بہت جزائے خیر عطا فرمائیے۔ اللہ آپ کا یہ مرد مجاہد، اے اللہ یہ آپ کے محبوب بندے اس وقت بستر پر ہے، مریض چل رہے ہیں، یا اللہ نظر کرم فرما کر شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما دیجئے۔ اے اللہ بیماریاں سب کچھ اللہ آپ کی قدرت کے تحت ہے، جب آپ چاہیں بیماری کو صحت میں تبدیل کر دیں، یا اللہ یہ آپ کی شان ہے۔ اے اللہ آپ نے اپنے محبوب سے کہلوایا تھا، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير۔ اللہ ہر مراد کے تعلق سے قدرت اصل آپ کی ہے، یا اللہ ہماری بیماریوں کو دور فرما دیجئے، ہمیں شفائے کلی نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ جس کو جو بیماری لاحق ہے، اے اللہ اس بیماری کا علاج مہیا فرما دیجئے، اپنی قدرت سے صحت میں بیماری کو تبدیل کر دیجئے۔ یا اللہ اس ادارہ کی جائے کہ ہر طرف سے اللہ حفاظت فرمائیے، نیچے سے، اوپر سے، دائیں سے، بائیں سے، اللہ ہر جہت سے اللہ اس ادارہ کی حفاظت فرمائیے، اس کی اور ترقیات کے فیصلے فرمائیے، اس کے لیے معاونین مخلصین کی جماعتیں مہیا فرما دیجئے۔ یا اللہ جو لوگ کام میں لگے ہیں ان تمام کو اے اللہ مزید ہمت، استقامت، اخلاص، احسان نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ جب آپ کے سامنے پیشی ہو اللہ انجام اچھا فرما دیجئے، یا اللہ انجام اچھا فرما دیجئے، یا اللہ انجام اچھا فرما دیجئے، بے حساب مولا جنت نصیب فرما دیجئے۔ کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کا وزن ہی نہیں ہوگا، کچھ ایسے ہوں گے جو بے حساب جنت میں چلے جائیں گے، ایسے محبوبین میں مولا ہمیں بھی شامل فرما لیجئے، ایسے محبوبین میں مولا شامل فرما لیجئے۔ یا اللہ یہ بڑی بڑی مرادیں ہم مانگ رہے ہیں،
आपके फजल को देखकर, आपके हौसले को देखकर, आपके खजाने को देखकर, आपकी जात और सिफात को देखकर, या अल्लाह हमारी मुरादों को पूरी कर दीजिए, हमारी मुरादें पूरी कर दीजिए, या अल्लाह मुरादें पूरी कर दीजिए। या अल्लाह हम आपसे सवाल कर रहे हैं कि जब तक जीते रहें कुरान और हदीस के खादिम बनकर रहें, या अल्लाह वैसा वैसा इल्म दीजिए, वैसा नूर दीजिए, अल्लाह वैसा सीना दीजिए, अल्लाह वैसा हाफिजा दीजिए, या अल्लाह मेहनत करने का शौक दीजिए, कुतुबबीनी का शौक अता फरमाइए। या अल्लाह आज दीन इस्लाम पर इल्मी एतबार से बड़ी बौछार है, बड़े इतराजात हैं, ये हमें ललकार रहे हैं, कौन इस एतराज का जवाब दे सकता है? अल्लाह मदारिस के इन तलबा को, इन उलमा को, असातिज़ा को, या अल्लाह जवाब देने की सलाहियत अता फरमा दीजिए, हमें कबूल फरमा लीजिए। नबी के ऊपर कोई आँच आए तो अल्लाह दिफा के लिए हमें इस्तेमाल कर लीजिए। या अल्लाह वो जुबान दीजिए जो जुबान उनको लाजवाब कर दे, वो अकल दीजिए जिस अकल से अल्लाह उनकी अकल माद पड़ जावे, या अल्लाह वो सलाहियत दीजिए जिनसे उनका आगे का नातिका बंद हो जाए। ऐ रब्बे करीम, किसी दौर में अबू हनीफा को आपने उठाया था, इमाम बुखारी को उठाया था, इब्ने तैमिया को उठाया था, कभी मुजद्दिद अल-फिसानी को उठाया था, अल्लाह आज के दौर में हम सबको भी अल्लाह मकबूल फरमा लीजिए, मकबूल फरमा लीजिए। तकरीर की लाइन से अल्लाह कुव्वते गोयाई दीजिए, कुव्वते गोयाई दीजिए। तदरीस की लाइन से कुव्वते तफहीम दीजिए। अल्लाह तसनीफ की लाइन से सिफते तहकीक दीजिए। या अल्लाह एक एक मुराद हमारी पूरी कर दीजिए। हमारे ये तलबा जो फारिग होकर यहाँ से जा रहे हैं, आलिम बन के जा रहे हैं, अपने असातिज़ा का एतमाद लेकर जा रहे हैं, अनकरीब इनके सरों पर एतमाद की दस्तार रखी जाएगी। अल्लाह इस दस्तार फजीलत को एक तरफ दस्तार फजीलत बना दीजिए और दूसरी तरफ दस्तार महब्बत बना दीजिए, दस्तार महब्बत बना दीजिए। या अल्लाह, अल्लाह तेरी महब्बत उसमें छुपी हो, तेरे नबी की महब्बत छुपी हो, दीन और दुनियात की महब्बत उसमें छुपी हो। या अल्लाह ऐसी, अल्लाह ऐसा इनका मुकद्दर बनाइए, अल्लाह मुस्तकबिल इनका इतना खूबसूरत बना दीजिए। रब्बे करीम, अल्लाह कई लोग बिला वजह अल्लाह परेशानियों में उनको डाला गया है, उनके साथ अल्लाह खुशहाली का और रिहाई का मामला कर दीजिए, अल्लाह खुशहाली का और रिहाई का मामला कर दीजिए। या अल्लाह बीमारों को शिफा अता कर दीजिए। ऐ रब्बे करीम, ऐ अल्लाह जो इस मजमे में जो भी जायज़ ज़रूरत लेकर के लोग बैठे हुए हैं, अल्लाह सबकी जायज़ ज़रूरतों की तकमील फरमा दीजिए, अल्लाह जायज़ ज़रूरतों की तकमील फरमा दीजिए। या अल्लाह, ऐ अल्लाह मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा दीजिए, हमारे असातिज़ा, हमारे मुहिब्बीन, हमारे मुखलिसीन, हमारे वालदैन, अल्लाह जिन्होंने कभी भी हमें प्यार से देखा है, महब्बत से देखा है और हमारी खैरखाई में कभी दो मीठे बोल बोले हैं, सबको अल्लाह नेक जजा अता फरमाइए। या अल्लाह हमारे वालदैन को खुसूसियत से अपनी नवादिशात खास से माला माल कीजिए, जो आपके पास पहुँच गए अल्लाह जन्नत के बागात दे दीजिए, जो हयात हैं उन्हें आफियत की जिंदगी दीजिए, जब वक्त आखिर आए तो अल्लाह ईमान की सलामती के साथ आखरत का सफर मुकद्दर फरमाइए। ऐ रब्बे करीम, ऐ रब्बे करीम हमारी जिंदगी में तकवा डाल दीजिए, अल्लाह ईमानियत में नूर डाल दीजिए, आमाल में इखलास डाल दीजिए, अल्लाह फिक्रों में सच्चाई डाल दीजिए। ऐ रब्बे करीम अपने फजल से हमें माफ कर दीजिए, हमने बड़े गुनाह किए हैं, जुबान के गुनाह, आंखों के गुनाह, अल्लाह हाथों के गुनाह, ना मालूम किस किस अंदाज के गुनाह अल्लाह हमसे सादिर हुए। ऐ रब्बे करीम अपने फजल से हम सबकी मग़फ़िरत कर दीजिए, मग़फ़िरत कर दीजिए, बेदाग बना दीजिए, बेदाग बना दीजिए। या अल्लाह जब उठे आखरत में तो अल्लाह जिस तरह कफन सफ़ेद होता है, अल्लाह हमारा, अल्लाह दफ्तर भी आमाल का सफ़ेद बना दीजिए और बेहिसाब जन्नत अता फरमा दीजिए। ऐ रब्बे करीम तू बड़ा करीम है, तू बड़ा हलीम है, तू गफ्फारुज़ ज़ुनूब है, रब्बे हमें माफ कर दीजिए, अल्लाह माफ कर दीजिए गुनाहों की नहुसत से। अल्लाह जो दुनिया में रिस्क की तंगी आती है, दुनिया में मुसीबतें आती है,
हम कहाँ हैं जो आपकी मुसीबतों को झेल सके, कहाँ हैं जो आपकी इस किस्म की पकड़ को बर्दाश्त कर सके। अल्लाह अल्लाह, हम तो एक मच्छर से नहीं निमट पाते, एक खटमल से नहीं निमट पाते। अल्लाह अल्लाह, आजमाइशों से बचा बचा कर जिंदगी गुजरवा दीजिए। हालात बड़े फितने के हैं, हाँ फितने बनाए जाते हैं, लोगों को मुब्तला किया जाता है। या अल्लाह, दुनिया और आखिरत के तमाम फितनों से बचा लीजिए, दज्जालियत से बचा लीजिए, जालिमाना हरकतों से बचा लीजिए, मजलूमियत से बचा लीजिए। या अल्लाह, मजलूमियत से बचा लीजिए। अल्लाह, ताअतों का नूर अता फरमाइए, तहज्जुद का उठना नसीब फरमाइए। अल्लाह, तेरे नबी की मोहब्बत का सुरूर अता फरमा दीजिए। अल्लाह, कितने घरों में जवान बच्चे और बच्चियां हैं, उनके रिश्ते नहीं हो रहे हैं, या अल्लाह उन पर रहम कर दीजिए। या अल्लाह, कितनी बच्चियां हैं जिनके रिश्ते न होने की वजह से उनके वालदैन की नींद उड़ चुकी है। ऐ अल्लाह, यकीनन बड़ी ही फिक्र की घड़ी होती है, बहुत ही आजमाइश का मरहला होता है। ऐ अल्लाह, उन सब की बेचैनियां दूर कर दीजिए। ऐ अल्लाह, ऐसी तमाम लड़कियों तमाम लड़कों का मुनासिब जोड़ा मुतय्यन कर दीजिए, उनके मुनासिब जोड़े लिख दीजिए। ऐ अल्लाह, उनकी शादियां उनके वक्त पर करवा दीजिए। ऐ अल्लाह, कई ऐसे हैं जिनकी शादियां तो हो चुकी हैं, मौला अभी तक उनकी गोदें खाली हैं। या अल्लाह, जब किसी की गोद में वो बच्चे को देखते हैं, वो तिल मिला जाते हैं, उनके दिल में एक ठेस लगती है, एक कुल्फत एक तकलीफ होती है। या अल्लाह, उनकी गोद भी आबाद कर दीजिए। अल्लाह, आबाद कर दीजिए उनके चमन को भी। अल्लाह, फूलों से शादाब कर दीजिए। ऐ रब्बे करीम, जिनकी औलाद है लेकिन नाफरमान है, या अल्लाह उनकी इस्लाह के फैसले कर दीजिए, उनकी औलाद को आंखों की ठंडक बना दीजिए। या अल्लाह, अपने फजल व करम से अल्लाह हमारी औलाद को दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमा लीजिए, कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह कबूल फरमा लीजिए, अल्लाह कबूल फरमा लीजिए। कुरान पर जी के साथ जीना, कुरान पर मरना अल्लाह मुकद्दर फरमा दीजिए। हदीस के साथ, दीन दीनियात के साथ जुड़े रहना आखिरी सांस तक मौला ऐ अल्लाह मुकद्दर फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह मुकद्दर फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह, अपने फजल से हम सबको ऐ अल्लाह इज्जत वाली रोजी नसीब फरमाइए। दोनों दूसरों को देने वाला बनाइए, दूसरों की मदद करने वाला बनाइए, दूसरों के जख्मों पे मरहम रखने वाला बनाइए, दुखी दिलों को सुख में ऐ अल्लाह तब्दील करने वाला बनाइए। ऐ अल्लाह, अखलाक़े हसना से माला माल फरमा दीजिए। या अल्लाह, हम खताकार हैं, गुनहगार हैं, इस काबिल नहीं है कि हमारी दुआएं सुनी जावे, मगर मौला तू बे इस्तेहकाक देता है, तू बे इस्तेहकाक देता है। अल्लाह, हमारे पास कोई नजराना नहीं जो पेश करे, तहज्जुद गुजार अपना तहज्जुद दिखा देता है। अल्लाह, सदके वाला सदका पेश कर देता है, खिदमत वाला खिदमत दिखा देता है। या अल्लाह, हमारे पास कुछ नहीं सिवाय इसके कि हम अपने अंदर में कलमा रखते हैं, आपको रब मानते हैं, आपको सब कुछ मानते हैं। अल्लाह, इस ईमान के सदके में और आज की इस किताब की निस्बत की सदके में अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, हमारी दुआओं को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह, रहम का करम का फजल का मामला फरमाइए, इस इदारे की हर तरफ से हिफाजत फरमाइए। ऐ अल्लाह, इसकी तरक्कियात के और फैसले फरमा दीजिए, मोमिनीन मुखलिसीन को ऐ अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाइए। दुनिया में जितने भी मदारिस हैं, खानकाहें हैं, और दावत और तबलीग की मेहनत है, और दूसरी तंजीमें हैं, तहरीकें हैं, अल्लाह सबको परवान चढ़ाइए। ऐ रब्बे करीम, हमारी इन दुआओं को अपने फजल से मकबूल फरमा लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सैयदना व मौलाना मुहम्मद व अलीही व सहबी अजमाइन। आमीन या रब।